Don't forget to subscribe and press the bell icon to never miss a video from testbook.com. Very good afternoon, my dear aspirants. I am Dheeraj and I welcome you all in the testbook.com, and I'm here to provide you the best I have, right? So, Bachcha Party, once again, I came back with another session that is for mock test number 13, and we are going to solve too many questions for the HAL and HPCL based on mechanical engineering, right, Bachcha Party? So I can see that few people have already joined Bachcha Party. Those who have joined, they can do hit like, share and subscribe. And my dear, one more thing you can do. What you have to do? You have to share the link of this video in your social media group so that your friends will also get benefited of it, right? And my dear, one more thing that I want to tell you, that if you are interested in HPCL mechanical life coaching for technical batch, then you can enroll yourself. Link has been provided in the description of this video. Along with that, my dear, you can use my code DHD so that you can get additional 20% off. So it is technical batch. If you are interested in non-tech batch, then also you can explore this in the website as well as in the app. And my dear, you can enroll in this batch by filling the application form, and the link has been provided again in the description box. You can use my code DHD so that you can get 20% off, my dear. And if you are interested in junior engineer life coaching, then again, you can enroll in this batch as well. Link has been provided in the description. And my dear, again, you can use code DHD so that you can get 20% off, my dear. Okay. And this is all about RVNL JE mechanical life coaching. This batch is also running right now, my dear. You can also explore the demo classes, which is available free of cost in the website as well as in the app, my dear. And my dear, you can use my code DHD so that you can get additional 20% off. Okay. And this is all about mega April sale, that is test for testbook pass. You are getting it just for ₹299, and the validity period will be what, my dear? It's not 12 months, it should be 14 months. And you can explore the mock test, that is, you know, kind of demo mock test that will be available free of cost in the website as well as in the app, my dear. You can download that app from the Google Play Store as well as from Apple Play Store as well. And my dear, you can also explore the textbook current affair app as well, which is available free of cost in the Google Play Store as well as Apple Play Store. Okay, my dear. So this is all about what, my dear, the offers for you guys by the testbook.com. Bachcha Party, right now it's time to begin our session. Okay, so Swarajdeep, you're most welcome. Avish Sharma, very good afternoon. Shrigar, very good afternoon. Shivani Rai, very good afternoon. So, Bachcha Party, here we begin with the session. So, here it is the first question of today's session. A shopkeeper handles one person in 6 minutes. One person in a 6 minute. Okay. Kitne person handle kar raha hai? One person in a 6 minute. While customer is arriving in every 8 minute. Average queue length will be. My dear, humse kya pooch raha hai? LQ pooch raha hai. So LQ का फॉर्मूला क्या होता है बच्चा पार्टी? What is formula for LQ? That is what lambda square upon mu into mu minus lambda. Correct? Yes or no, बच्चा my dear? But lambda क्या हो जाएगा my dear? One person in 6 minutes. So 1 minute में कितना हो जाएगा? Per minute will be what my dear? 1/6 per person, right? And mu will be what my dear? 1/8. Right ना? बोलो बच्चा पार्टी. अरे हाँ या ना? Yes or no, my dear? Yes. So what it should be? Lambda will be what, my dear? Let me check again. Maine shayad opposite likh diya. Shopkeeper handles only one person in a 6 minute while customer is arriving in a lambda ho jayega 1/8 and mu ho jayega my dear 1/6. So my dear, put the value, get the answer. So isme put karenge value 1/8 ka square 1/6. 1/6 minus 1/8 का, okay, so my dear, what should be the answer now? Answer क्या होगा बच्चा पार्टी? Please be fast. Answer क्या होगा? It is 2.25. It is what my dear? 2.25. Round off करेंगे तो कितना जाएगा? 3. Round off करेंगे तो कितना जाएगा my dear? 3. So answer will be what my dear? A. Yes, बच्चा पार्टी, I'm not getting your answers. Everybody, please listen to me. Yes, Swarajdeep, Shivani, Shrikar, and the Bachcha Party, those who are watching, please let me know and be fast, my dear. I'm not getting your answers. Very good afternoon, Shrikar. 9/4. That is 2.25. Matlab wohi aayega na wo. Round off karenge, 3 aayega answer. Here we go. Bachcha Party, do hit like, share, and subscribe. You have to mark your attendance by hitting on a like button. Jitne bhi log dekh rahe hain, sabke sab like karenge, okay? Why offset is provided for a cam follower in mechanism? क्यों होता है? क्यों होता है?
जो साइड थ्रस्ट होता है उसको मिनिमाइज करने के लिए। ये हम पहले भी देख चुके हैं, टॉम का जब सब्जेक्ट वाइज कराया था उसमें एक क्वेश्चन कराया था। करेक्ट, वेरी गुड कल्पेश मिश्रा। फोर्थ वन, दैट इज व्हाट माय डियर, टू मिनिमाइज, मिनिमाइज करने के लिए साइड थ्रस्ट को। वेरी गुड माय डियर। ये क्वेश्चन में डेटा मिसिंग है। द बॉटम क्लियरेंस ऑफ पेयर ऑफ स्पर गियर विथ मॉड्यूल 4 mm इज व्हाट माय डियर। इसमें अडेंडम डिडेंडम दिया नहीं है, राइट? राइट ना, ना अडेंडम दिया हुआ है ना डिडेंडम दिया हुआ है। करेक्ट बच्चा पार्टी, यस और नो माय डियर? क्या बोला है उसने, देखो, द बॉटम क्लियरेंस ऑफ पेयर ऑफ स्पर गियर विथ मॉड्यूल 4 mm इज व्हाट माय डियर, यस और नो? राइट, यस और नो? अडेंडम और डिडेंडम दिया नहीं है, करेक्ट ना? सो इसमें डेटा मिसिंग है, इसलिए ये अडेंडम को मान लो, अडेंडम अगर 1.25 होता, अगर अडेंडम यहाँ पे डिडेंडम अगर अडेंडम मान लो 1 होता और डिडेंडम अगर आपका सपोज टू बी 1.25 होता और मैं आपसे पूछता कि मेरे को बताओ क्लियरेंस कितना होगा, सो क्या आंसर करते आप? क्लियरेंस विल बी व्हाट माय डियर? व्हाट विल बी द क्लियरेंस बच्चा पार्टी, प्लीज बी फास्ट। आया ना? व्हाट शुड बी द क्लियरेंस देन? वेरी गुड, ये हो जाता 0.25 मल्टीप्लाइड बाय 4, दैट इज व्हाट, 1। आंसर फिर 1 आता। ओके, वेरी गुड, 0.25 मल्टीप्लाइड बाय मॉड्यूल कर दे तो आंसर 1 आता। वेरी गुड, दैट इज दिस वन। हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन। एज डिसलोकेशन इज अ पॉइंट इम्परफेक्शन, लाइन इम्परफेक्शन, सरफेस इम्परफेक्शन, वॉल्यूम इम्परफेक्शन। माय डियर, एज डिसलोकेशन क्या है? इट इज लाइन इम्परफेक्शन। माय डियर, क्या है ये? लाइन इम्परफेक्शन होता है माय डियर, इट इज लाइन इम्परफेक्शन। रिमेम्बर, लाइन इम्परफेक्शन मतलब लाइन डिफेक्ट है। एक चीज और याद रखिए, जो एज डिसलोकेशन होता है ना, एज डिसलोकेशन जो होता है, क्या इसको मेरे को बता सकते हो कि ये मूव जब करेगा तो पैरेलल करेगा शियर डायरेक्शन के? ये मूव्स पैरेलल टू शियर डायरेक्शन के पैरेलल मूव करेगा। वहीं अगर हम बात करते थे स्क्रू डिसलोकेशन की तो ये क्या करता है माय डियर, ये परपेंडिकुलर होता है। इट मूव्स, कैसे मूव करेगा? परपेंडिकुलर टू शियर डायरेक्शन। ये दोनों स्टेटमेंट याद रखिएगा, पूछता है एग्जाम में कभी कभी, ठीक है? मूवमेंट के बारे में पूछता है। वेरी गुड, पैरेलल अलोंग शियर डायरेक्शन। वेरी गुड शिवानी, बर्गर वेक्टर परपेंडिकुलर। वेरी गुड, पकड़ लिया कंसेप्ट आपने बच्चा पार्टी। डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। स्टीम पाइप इज टू बी इंसुलेटेड बाय टू इंसुलेटिंग मटेरियल्स पुट ओवर ईच अदर फॉर बेस्ट रिजल्ट। बेस्ट रिजल्ट के लिए क्या करेंगे हम लोग, कौन सा मटेरियल कहां लगाएंगे? जो बेटर इंसुलेशन होगा वो कहां लगाएंगे? बच्चा पार्टी, बेटर इंसुलेशन कहां लगाओगे? अंदर लगाओगे, ताकि क्या होगा, जो हीट वहां से निकल कर आए दैट विल बी लेस। तो बाहर अगर आप बाहर खराब भी लगा देते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सपोज टू बी अगर आपने जो खराब है इंफीरियर क्वालिटी, मतलब जिसकी क्वालिटी सही नहीं, उसको अंदर लगाया तो हीट लीक होगी अंदर से, फिर जो बाहर है तब मतलब वो हीट तो लीक हो ही जाएगी ना मेन इससे। सो इट्स बेटर कि जो अच्छी क्वालिटी का है आप उसको अंदर लगाए और खराब क्वालिटी वाले को बाहर लगाए। वेरी गुड, दैट इज दिस वन। हियर वी गो, द सीओपी ऑफ अ 1 ton VCC रेफ्रिजरेटिंग मशीन इज 3.5। द मिनिमम पावर नीडेड टू रन दिस मशीन वुड बी, द सीओपी ऑफ 1 ton वेपर कॉम्प्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम इज व्हाट माय डियर, 3.5। द मिनिमम पावर नीडेड टू रन दिस मशीन माय डियर, मिनिमम पावर कितना लगेगा बच्चा पार्टी? व्हाट कुड बी द पावर? यस माय डियर, सीओपी इज इक्वल टू क्या कर देंगे आप, रेफ्रिजरेशन कैपेसिटी डिवाइडेड बाय पावर इनपुट, राइट? सो माय डियर क्या हो जाएगा, सीओपी इज इक्वल टू रेफ्रिजरेशन इफेक्ट डिवाइडेड बाय डब्ल्यू। अब मेरे को सीओपी दिया हुआ है, ठीक है, 1 ton बोला हुआ है, तो ये 1 ton हो गया, सीओपी मेरा 3.5 है, तो डब्ल्यूसी क्या आएगा बेटा, 1 kilowatt, यस और नो बच्चा पार्टी? 1, इट शुड बी 1। वेरी गुड, हियर वी गो, विच रेशियो डिफाइंस द हाइट ऑफ वाट गवर्नर टू द पोटर गवर्नर फॉर इक्वल आर्म एंड लिंक लेंथ, फॉर इक्वल एंड व्हाट माय डियर, लिंक लेंथ जो है, आर्म और जो लिंक लेंथ है वो दोनों इक्वल है, वेयर एम इज मास ऑफ द बॉल एंड कैपिटल एम इज द मास ऑफ स्लीव माय डियर, ये पूछ रहा है आपसे।
हाउ कुड यू डिफाइन माय डियर? यस बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट. पोर्टर गवर्नर का मैंने आपको पहले ही बताया क्या है. पोर्टर गवर्नर का क्या है बच्चा पार्टी? पोर्टर गवर्नर का दैट इज एन इज इक्वल टू एम प्लस कैपिटल एम, सॉरी एम प्लस कैपिटल एम डिवाइडेड बाय एम इनटू व्हाट माय डियर 895 डिवाइडेड बाय एच है. राइट यस और नो बच्चा पार्टी? एन स्क्वायर है राइट ना, यस और नो. और हमारा जो नॉर्मल गवर्नर के लिए आता है दैट इज वैट गवर्नर के लिए, वैट गवर्नर के लिए 895 बाय एच आएगा, 895 बाय एच. उन्होंने बोला इक्वल आर्म एंड लिंक लेंथ है अगर, तो ये दोनों कैंसल हो जाएगा, ये दोनों कॉमन चीज कैंसल हो जाएगी. बचेगा क्या है? एम इंटू एम प्लाई एम, सो एम प्लस एम डिवाइडेड बाय एम. सो माय डियर ऑप्शन नंबर वन या थ्री. अब देखो इसमें भी कंफ्यूजन होगा बच्चों को. इट शुड बी, व्हाट शुड बी द ऑप्शन, वेदर इट शुड बी वन और थ्री. कुछ बच्चे कंफ्यूज लग रहे हैं इसमें भी. हाँ जी बच्चा, वन होगा थ्री नहीं होगा माय डियर, इट शुड बी दिस वन, क्योंकि रेसिप्रोकल आएगा ऊपर चला जाएगा, ये ऊपर आ जाएगा. Here we go. Key of 14 mm width, 9 mm height, 10 mm length is mounted on shaft 50 mm dia. If allowable shear stress for the key material is 50 megapascal. What is the maximum torque that can be transmitted? जो maximum torque होगा वो कितना transmit हो सकता है ये आपसे पूछ रहा है. Maximum torque that can be transmitted, my dear, that you have to tell me. हाँ जी बच्चा पार्टी, T tau is क्या निकालेंगे, कैसे निकालेंगे बच्चा पार्टी? कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले आप निकाल लोगे माय डियर, दैट इज व्हाट, टाउ. टाउ इज इक्वल टू क्या होता है, एफ बाय ए, राइट ना. टाउ से आपको फोर्स मिलेगा, फोर्स को रेडियस से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या मिल जाएगा, टॉर्क मिल जाएगा, राइट. यस और नो बच्चा पार्टी? सो एफ, सो माय डियर अब ये आप ध्यान रखिए, टाउ आपको कितना दिया हुआ है, टाउ कितना दिया हुआ बच्चा पार्टी, 50. टाउ कितना दिया है, 50 ना, सो ये 50 करेक्ट, यस और नो. और ये ग्रेटर होगा less than from F into B into L, right? So my dear, क्या जाएगा मेरे पास? मेरे पास आ जाएगा F is equal to what my dear? मेरे पास F is equal to आ जाएगा 50. Width मेरे पास दी है, that is again 14 into 100, right? 14 into 100. So my dear, कितना आ जाएगा मेरे? That will be 70,000 newton. मतलब 70 into 10 raised to power 3 newton. तो ये हो जाएगा मेरा 70 किलो newton. राइट नाउ टॉर्क निकालना है, सो एफ इंटू आर कर दो, सो 70 मल्टीप्लाई बाय 0.025. यस सर नो. अब कुछ लोगों को डाउट होगा कि सर ये 0.025 कैसे आ गया भाई. 50 mm को मल्टीप्लाई कर दो 10^-3 से, मीटर हो जाएगा आपका आंसर आ जाएगा, और डिवाइड टू करना पड़ेगा क्योंकि 1750 न्यूटन मीटर. मतलब क्या हो गया, 1750. यस एनीबडी हैव एनी डाउट्स? कोई डाउट्स नहीं होने चाहिए. वेरी गुड, 1750, वेरी गुड. ठीक है, बात समझ आई. यहाँ पे ये जो है 50 है, तो ये हो जाएगा 25 रेडियस. ठीक, हियर वी गो. कार्स अराइव एट एन ऑटोमेटेड कार वॉश फॉलोइंग अ पॉइजनस डिस्ट्रीब्यूशन. कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करती है? वो पॉइजनस करती है. ठीक है, इफ देयर अराइवल रेट इज व्हाट माय डियर, 20 पर आवर. एक घंटे में 20 कार आती है, एंड इट टेक्स एग्जैक्टली 2 मिनट्स फॉर अ कार वॉश. व्हाट इज द एवरेज वेटिंग टाइम इन अ लाइन? आपसे पूछ रहा है कि एवरेज वेटिंग टाइम क्या होगा लाइन में. बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट. डब्ल्यू क्यू पूछ रहा है. डब्ल्यू क्यू मतलब क्या होगा बेटा, एल क्यू अब अपॉन लैम्बडा. अरे हाँ या ना, आपसे पूछ रहा है डब्ल्यू क्यू जो कि होगा क्या, एल क्यू अपॉन लैम्बडा, करेक्ट. अरे बोलो रे बच्चा पार्टी, यस एंड नो माय डियर, राइट. बट बिफोर दैट मेरे को कैलकुलेट करना पड़ेगा रो. रो मतलब यूटिलाइजेशन फैक्टर, जो कि होगा लैम्बडा बाय म्यू, करेक्ट. सो लैम्बडा कितना दिया हुआ बेटा क्वेश्चन में, 20. लैम्बडा दिया हुआ है 20. ठीक है, अब क्या बोल रहा है, 2 मिनट फॉर एक कार वॉश, मतलब 2 मिनट में एक कार वॉश होती है. ये देखो ये आवर में दिया हुआ है, तो ये भी तो आवर में लेना पड़ेगा. तो 2 मिनट में एक कार वॉश होती है, तो 60 मिनट में कितनी होगी भाई, 60 मिनट में 30 कार हो जाएंगी, तो बस 30 ले लिया, करेक्ट ना बच्चा पार्टी, यस और नो. सो इट इज 2/3. करेक्ट. अब माय डियर अब क्या कैलकुलेट कर लेंगे, लैम्बडा क्यू सॉरी एल क्यू. एल क्यू क्या होगा, रो अपॉन 1 - रो स्क्वायर अपॉन 1 - रो. तो ये हो जाएगा 2/3, 1 - 2/3. आंसर बताएं, एल क्यू कितना आ गया मेरा, एल क्यू मेरा आया 4/3, राइट, इट इज 4/3. अब मेरा क्या हो जाएगा, डब्ल्यू क्यू,
So W की will be what my dear 4/3 divided by lambda. तो lambda कितना है बच्चा पार्टी हमारे पास, lambda हमारे पास है 20, lambda हमारे पास है 20, लेकिन ये बराबर में है याद रखिएगा. So my dear यहाँ से क्या मिल रहा है वो होगा हमें 5 × 15 मतलब 1/15 hour हो रहा, 1/15 hour को मिनट में करेंगे तो क्या करेंगे 60 से मल्टीप्लाई, सो 4 मिनट आंसर आ जाएगा. कितना जाएगा आंसर 4 मिनट. एनीबडी हैव एनी डाउट्स प्लीज लेट मी नो. कोई डाउट है तो बोल लो बच्चा पार्टी, प्लीज लेट मी नो. हाँ जी निजामुद्दीन वेरी गुड. और कोई डाउट होगा तो लेट मी नो माय डियर. नो डाउट्स वेरी गुड. 16/15 दैट इज 4 वेरी गुड माय डियर. हियर वी गो. टेंपरेचर डिस्ट्रीब्यूशन टी माइनस टी इन्फिनिटी टी नॉट माइनस टी इन्फिनिटी कॉस ऑफ हाइपरबोलिक एम इंटू एल माइनस एक्स अपॉन कॉस ऑफ हाइपरबोलिक एम इंटू एल इज वैलिड फॉर. माय डियर आपको एक केस बताना है कि कौन से केस के लिए वैलिड है. बच्चा पार्टी इट इज वैलिड फॉर विच केस कैन यू टेल मी बच्चा पार्टी बी फास्ट माय डियर. याद करो 3 केसेस पढ़े थे आपने, याद आ रहा है कुछ? पहला कौन सा पढ़ा था, जो फिन थी क्या माय डियर फाइनाइट लेंथ की, एंड टिप क्या था इंसुलेटेड, टिप क्या था इंसुलेटेड, उसमें आपको क्या मिलता था यही फॉर्मूला तो मिला माय डियर, यही फॉर्मूला मिला ना जिसमें टिप इंसुलेटेड रहती है और फाइनाइट लेंथ का मिलता है. राइट यस और नो माय डियर, यस और नो. एंड जब फिन इनफाइनाइटली लॉन्ग होती है, बहुत लंबी होती है, तो उस टाइम पे क्या आता है e^-mx. यही चीज ये t − t∞ / t0 − t∞ इज इक्वल टू क्या मिल रहा था हमें जब बहुत बड़ी थी फिन. राइट एंड माय डियर कब, जब फिन क्या हो फाइनाइट लेंथ में हो लेकिन क्या हो अनइंसुलेटेड हो, मतलब इंसुलेटेड ना हो, तो उस टाइम पे क्या लगाते हैं हम लोग, ये जो l है ये lc कैरेक्टरिस्टिक लेंथ बन जाता है, बाकी सब सेम रहता है. ये बात पता हो आपको, याद आ रहा है कुछ धुआं धुआं सा? चले आगे. हियर वी गो. इन एन यूटेक्टिक रिएक्शन में क्या होता है माय डियर, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू टेल मी कि यूटेक्टिक रिएक्शन में क्या होता है. लिक्विड आयरन कन्वर्ट होता है किसमें माय डियर, एस्टोनाइट में और सीमेंटाइट में. जो लिक्विड आयरन होता है दैट विल गेट कन्वर्टेड इनटू व्हाट बेटा, किसमें कन्वर्ट होता है, एस्टोनाइट में, एस्टोनाइट प्लस सीमेंटाइट. राइट और ये दोनों सॉलिड होते हैं और बस ये लिक्विड होता है. तो क्या होता है, लिक्विड सॉल्यूशन सॉलिडिफाइड एट कांस्टेंट टेंपरेचर टू फॉर्म टू और मोर सॉलिड फेजेस. ऑप्शन नंबर माय डियर कौन सा करेक्ट हो जाएगा बच्चा पार्टी, वन ही तो करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन ही तो करेक्ट हो जाएगा. यस और नो माय डियर, वेरी गुड, ऑप्शन नंबर वन ही करेक्ट है. वेरी गुड माय डियर, गामा प्लस Fe3C, वेरी गुड बच्चा पार्टी. डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, जितने लोग देख रहे हैं उतने कम से कम लाइक तो लगा दो. ह्यूमिडिटी इज द मोस्ट कॉमनली मेजर बाय, ह्यूमिडिटी जो रहती है वो मोस्ट कॉमनली कौन मेजर करता है उसको. हाँ जी बच्चा ह्यूमिडिटी, यस माय डियर इज कॉमनली मेजर बाय व्हाट माय डियर, पार्शियली वेपर प्रेशर डिटर्मिनेशन, ड्राइव ऑफ वेट बल्क टेम्परेचर मेजरमेंट, फिजिकल एक्सपेंशन, इवापोरेशन. सो माय डियर क्या होगा, आपको पता है ओमेगा इज इक्वल टू 0.622 पीवी. वेपर प्रेशर आ गया कि नहीं आ गया टोटल, सो आंसर क्या होगा, यही तो हो जाएगा. वेरी गुड, फोर्थ नहीं होगा अभेद, हाउ इट कुड बी फोर्थ माई डियर. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. डब्ल्यू इज द लोड ऑन अ सिलेंड्रिकल जर्नल ऑफ डाया डी लेंथ एल देन बियरिंग प्रेशर, बियरिंग प्रेशर पूछ रहा है माई डियर. बियरिंग प्रेशर क्या होगा, ये सब पढ़ चुके हैं आप सोमरफील्ड नंबर में. हाँ जी बच्चा पार्टी क्या होता है, डब्ल्यू बाय क्या होता है, एल डी माई डियर, यही होता है ना. बोलो तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन. ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर वन. That is what, my dear? Option number one is going to be my answer. Yes, bachcha paati. Very good. Option number one. Here we go. In a quarter joint, the width of quarter at a center is 5 centimeter. Width center pe kitna 5 centimeter. While its thickness is 1.2 centimeter. Load acting on the quarter is 60 kN. Shear stress. So, my dear, shear stress kya hoga? Force by area. करेक्ट ना, अरे हाँ या ना बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी, इट शुड बी फोर्स अपॉन एरिया, करेक्ट यस और नो माय डियर, होगा कि नहीं होगा बोलो रे बच्चा पार्टी. यस वेरी गुड. नाउ माय डियर शियर जो फैलुअर होगा वो किस से साइड से होगा, दो साइड से होगा. सो टाउ इज नॉट गिवन, टाउ वी हैव टू फाइंड आउट. राइट यस और नो माय डियर, हाँ बच्चा पार्टी फाइंड आउट करना है. So my dear, how you can find out force upon area? So force is given, that is
60 × 10⁻³. नाउ एरिया, तो माय डियर जो क्वार्टर जॉइंट होगा दो साइड से फेल्योर होगा, सो 2 × 2 × व्हाट माय डियर, थिकनेस इंटू विड्थ, दैट इज व्हाट, 12 × 50। पता है आंसर कितना? सो माय डियर ये आंसर आ जाएगा 50 मेगा पास्कल या न्यूटन पर mm² भी ले सकते हो, मतलब मेगा पास्कल ही हो। ऑप्शन नंबर वन, नॉट टू, ऑप्शन नंबर वन केशरी, वेरी गुड। हिमांशु चेक आउट योर आंसर। तुषार वेरी गुड डियर, हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन। चले आगे, फॉर द गिवन ब्लॉक ब्रेक फाइंड ब्रेकिंग टॉर्क, डाया ऑफ ड्रम इज 200 mm। हमसे क्या पूछ रहा है, ब्रेकिंग टॉर्क। आई होप कि डायग्राम आपको विजिबल है कंप्लीटली, डायग्राम तो विजिबल होगा कंप्लीटली आपको, यस और नो माय डियर, डायग्राम विजिबल है, कंप्लीटली विजिबल है। अब हम मूवमेंट लेते हैं ओ पे, कहा लेंगे, ओ पे ले लेंगे। अब सर ओ नहीं पता हमें कहाँ है, देखो मैं बताऊ, ये आपका ओ, ये है ओ, समझ गए, ओ दिख गया आपको, आई होप आपको ओ दिख गया होगा माय डियर, राइट। सो समीशन एट मोमेंट लेंगे ओ पे, तो क्या हो जाएगा बच्चा पटेल, क्या हो जाएगा, सी समीशन ऑफ मोमेंट एट ए इक्वल टू जीरो करा, सो व्हाट यू विल गेट माय डियर, पी, पी कितना हो जाएगा, क्या होगा, पी 250 प्लस 250 250, देखो पी का कितना है, ये 200 250 और ये 250, करेक्ट ना, 250 250 हो जाएगा, माइनस एक नॉर्मल रिएक्शन लगेगी आपको यहां से, ठीक है, नॉर्मल रिएक्शन अपवर्ड जाएगी ना भाई साहब, अपवर्ड जाएगी, राइट, नॉर्मल रिएक्शन एन एन एन, तो माय डियर क्या हो जाएगा, माइनस एन इंटू व्हाट माय डियर, कैन यू टेल मी, 250 माय डियर, कितना, 250 इज इक्वल टू जीरो। सो माय डियर क्या हो जाएगा आंसर मेरा, प्लीज टेल मी व्हाट शुड बी द आंसर, बच्चा पार्टी प्लीज लेट मी नो द आंसर प्लीज। सो माय डियर एन इज इक्वल टू आपको मिलता है यहाँ पे 2p, सो एन इज इक्वल टू 2, माय डियर पी का वैल्यू कितना दिया, 400, तो इट शुड बी 800 newton, पी का वैल्यू दिया है ना, नॉर्मल रिएक्शन निकाला ही आपकी 800, सो माय डियर ब्रेकिंग टॉर्क क्या होगा, म्यू इनटू ब्रेकिंग टॉर्क जो होगा आपका टी, दैट इज व्हाट माय डियर, ब्रेकिंग टॉर्क दैट इज म्यू इनटू एन इनटू आर, सो म्यू आपको दिया हुआ है 0.2 इनटू 800 इनटू आर, आर क्या है बेटा, रेडियस, कितनी हो जाएगी, रेडियस आपको दी है कितनी, इन्होंने बोला है 100 mm, राइट ना, सो डाया इज व्हाट, 200 mm, मतलब 100 × 10⁻³, सो आंसर आ जाएगा मेरा, दैट विल कम अराउंड टू बी माय डियर 16। एनीबडी हैव एनी डाउट्स प्लीज लेट मी नो, बी फास्ट माय डियर, ओके, डायग्राम विजिबल नहीं है, ओके मैंने दिखा दिया है, विजिबल तो होगा अभी, राइट बच्चा पार्टी भी विजिबल है, हियर वी गो, इन ऑर्थोगोनल रेक सिस्टम कटिंग टूल सिग्नेचर इज गिवन, अभी विजिबल होगा यार, ओके हियर, इन ऑर्थोगोनल रेक सिस्टम कटिंग टूल सिग्नेचर इज गिवन लाइक दिस, देन साइड रिलीफ एंगल ऑफ द टूल विल बी, साइड रिलीफ एंगल क्या होगा माय डियर, मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि क्या होगा, बैक रेक एंगल, साइड रेक एंगल, राइट, सो माय डियर मेरे को ये बताएं ऑप्शन क्या होगा यहाँ, बट यहाँ पे एक चीज है दैट दे हैव गिवन इन व्हाट माय डियर, ऑर्थोगोनल रेक सिस्टम, सो इट शुड बी व्हाट माय डियर, रेक एंगल, राइट, देन साइड रिलीफ एंगल, राइट ना, और हमसे साइड नॉर्मल रेक एंगल होगा, फिर साइड रिलीफ एंगल होगा, राइट, अरे बच्चा पार्टी यस और नो, वी हैव एंगल ऑफ इंक्लिनेशन, देन वी हैव व्हाट माय डियर, नॉर्मल रेक एंगल, देन वी हैव साइड रिलीफ एंगल, राइट, और हमसे क्या पूछा है, उन्होंने साइड रिलीफ पूछा, तो साइड रिलीफ क्या होगा, थर्ड वाला, थर्ड वाला मतलब 6 degree, अरे भैया 6 degree होगा, ORS सिस्टम है, ऑर्थोगोनल रेक सिस्टम, इसको भी भूल गए क्या आप लोग, पहले होगा इंक्लिनेशन एंगल, ये वाला कौन सा होगा, नॉर्मल रेक एंगल, ये कौन सा होगा, साइड रिलीफ एंगल, राइट ना, साइड रिलीफ के बाद क्या होगा, एंड रिलीफ एंगल, देन एंड कटिंग एज एंगल, देन अप्रोच एंगल, दैट्स इट, ORS और ASA दोनों में डिफरेंस है, पूरा एक्टिविटी पेसिमिस्टिक मोस्टली ऑप्टिमिस्टिक टाइम आर गिवन 10, 6, 2 रिस्पेक्टिवली, एक्सपेक्टेड ड्यूरेशन आपसे पूछ रहा है, TE पूछ रहा है, आपको पता है TO + 4TM,
राइट डिवाइडेड बाय 6 कर देंगे हम, करेक्ट ना? यस और नो माय डियर? सो इट शुड बी यस, मोस्टली 10 ठीक है, प्लस 4 इनटू व्हाट माय डियर, 6 प्लस 2 डिवाइडेड बाय 6, 10 24 कितना हो गया, 24 34 36 बाय 6 6 राइट 6 नहीं नहीं ORS भी याद कर लो, टाइम वेलोसिटी टाइम डिस्प्लेसमेंट ग्राफ ऑफ द बॉडी आर गिवन, द बॉडी इज मूविंग अंडर, अब आपको बताना है कि बॉडी किस में मूव कर रही है, बॉडी इज मूविंग अंडर व्हाट माय डियर, कैन यू टेल मी? देखो जल्दी से, लीनियर ग्राफ आ रहा है वेलोसिटी टाइम का और डिस्प्लेसमेंट टाइम का भी देखो आप, तो माय डियर क्या होगा, फोर्स क्या होगा, फोर्स फोर्स के बारे में यूटिलाइजेशन करो, दैट फोर्स विल बी व्हाट माय डियर, कांस्टेंट, अरे f is equal to क्या होगा, m into acceleration, dilute है ना, तो constant force ना होगा, constant force, very good afternoon, it is constant force, repeat, ये diagrams की, ये तो diagram, wait, okay, हाँ, हाँ, yes, Kalpesh, नहीं, उसका पूरा configuration ही अलग होगा, उसमें हम back rake angle, side rake angle, end relief angle, side relief angle, end cutting edge angle, side cutting, ये सबसे start करते हैं, इसमें आता है सीधे इंक्लिनेशन एंगल, नॉर्मल रेक एंगल, साइड रिलीफ एंगल, फिर कटिंग एज एंड सो ऑन, लास्ट में रहेगा अप्रोच, उसमें नॉर्मल इसमें रेडियस भी दिखती है, नोज रेडियस उसमें नहीं दिखती, ORS कॉलर बियरिंग हैज एन एक्सटर्नल रेडियस इंटरनल रेडियस R1 एंड R2 रिस्पेक्टिवली, द कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन स्लाइडिंग सरफेस इज म्यू एंड फॉर एक्सियल थ्रस्ट ऑफ W न्यूटन द फ्रिक्शनल टॉर्क इज, एंड दे हैव ऑलरेडी मेंशन यूनिफॉर्म प्रेशर थ्योरी, यूनिफॉर्म प्रेशर थ्योरी के रिगार्डिंग आपको टॉर्क की वैल्यू बतानी है, सो माय डियर यू नो दैट दैट इज व्हाट 2/3 म्यू आर म्यू डब्ल्यू आर, सो 2/3 एक ही में दिख रहा है, मतलब ऑप्शन यही होगा, बाकी यस और नो, 2/3 होता ही आपको पता है, तो 2/3 म्यू डब्ल्यू आर, तो ऑप्शन नंबर 3 करेक्ट दिख रहा है, आर का वैल्यू दिया है R1³ - R2³ / R1² करेक्ट, हियर वी गो नेक्स्ट, an ideal gas at pressure P1, temperature T1 undergoes a reversible isothermal compression and attains the pressure P2. The characteristic gas constant is R. Net heat transfer during the process is. आपसे पूछ रहा है कि net heat transfer क्या होगा? Right? Net heat transfer क्या होगा मैं? That you have to tell me. So my dear, आपको पता है कि dQ is equal to क्या होता है? dU plus dW. लेकिन कांस्टेंट है तो ये तो जीरो, तो मतलब dQ बराबर किसके हो जाएगा? dW के. एंड माय डियर dW आपको पता है कि आइसोथर्मल प्रोसेस है ना ये, तो क्या होता है RT ln V2/V1 यही होता है, RT ln V2/V1 होता है कि नहीं होता? बिल्कुल होता है सर, अब मेरे को बताओ, लेकिन उन्होंने P2 और P1 के फॉर्म में पूछा है राइट, सो माय डियर आपको पता होना चाहिए दैट V2/V1 फॉर कॉन्स्टेंट आइसो मतलब कॉन्स्टेंट टेम्परेचर दैट इज आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए क्या होता है P1/V2, सो माय डियर इसको लिख लूंगा मैं RT ln V2/V1 P1/P2, लेकिन उन्होंने P2/P1 बोला है, सो माय डियर RT इसको माइनस साइन लगा दो, क्या हो जाएगा ये ln P2/P1, वेरी सिंपल, दैट इज व्हाट -RT1 ln P2/P1, नंबर थ्री माय डियर, हियर वी गो, नंबर थ्री इज राइट, विपिन यादव मोस्ट वेलकम माय डियर, हियर वी गो, फ्लाईव्हील कनेक्टेड टू अ पंचिंग मशीन हैज टू सप्लाई एनर्जी ऑफ 400 Nm व्हाइल रनिंग एट मीन एंगुलर स्पीड ऑफ 20 radians, the total fluctuation of speed is not exceed ±2%, that is 4% ho gaya total, mass moment of inertia of a flywheel in kg m² is, aapse mass moment of inertia puch raha hai body ka, how you can calculate my dear, yes bachcha party, you know that delta e is equal to I ω² cs, delta e is equal to what bachcha party, delta e you have already calculated I ω² cs, correct माय डियर, आई निकालना है मुझको यहाँ से, आई क्या निकालना है मुझे, आई निकालना है, सो इट शुड बी आई इज इक्वल टू फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी, कितना दिया बच्चा पार्टी, 400 दिया है, 400 ओमेगा कितना दिया है बच्चा पार्टी, ओमेगा दैट इज 20, और ये सी एस कितना हो जाएगा, ±2%, मतलब 4% हो गया टोटल, 4% मतलब 0.04%, सो आई आपके यहां से निकल गया, माय डियर आई कितना आएगा, दैट इज 25 kg m². बच्चा पार्टी बोलो, यस और नो, वेरी गुड, दैट इज ऑप्शन नंबर 1 राइट, यस, हियर वी गो, द मेन फंक्शन ऑफ द कटिंग फ्लूइड इज टू, मेन फंक्शन क्या होता है कटिंग फ्लूइड का, अब यहाँ पे कुछ लड़के लड़खड़ा जाएंगे और गिर जाएंगे, आंसर गलत देंगे,
हाँ जी बच्चा देखना चाह रहा हूँ आंसर, देखो कुछ लोगों ने बोला है व्हाट इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन, व्हाट इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। यस बच्चा बाटी प्लीज बी फास्ट। प्रदीप कुमार वेरी गुड माय डियर शांति नट्टा यू गॉट इट, शांति यू गॉट इट माय डियर वेरी गुड। दैट इज दिस वन पुल एंड टूल द वर्क पीस, इट्स नॉट वन। प्रोवाइड लुब्रिकेशन बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इट शुड बी ऑप्शन नंबर टू। आई रिपीट हियर वी गो, 100 किलो जूल हीट इज सप्लाई टू द हीट इंजिन from a reservoir at 1000 Kelvin and it rejects waste heat to a river at 300 Kelvin. The engine work output is 400 kilojoule. Its efficiency is, हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल। अगर आप डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं गेट लायक तो आई विल सजेस्ट कि आप टीमोशन को चले जाओ, बट अगर आप जेई लेवल पढ़ना चाहते हो तो फिर कोई भी बुक उठा के आप पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ओके ओके बच्चा पार्टी आई होप यू गॉट इट। सो माय डियर इसका आंसर क्या होगा प्लीज टेल मी। यस माय डियर व्हाट शुड बी द आंसर फॉर दिस वन। सो आपको पता है दैट यू हैव ईटा विल बी व्हाट माय डियर, हाउ मच हीट यू हैव सप्लाइड, हाउ मच हीट इंजन वर्क आउटपुट इज व्हाट माय डियर 400 डिवाइडेड बाय हीट इनपुट दैट इज 1000 मल्टीप्लाइड बाय 100। ये गया ये गया ये कितने ये गया ये गया 40 पर गया आंसर 36 होगा। नाउ कुछ लोग क्या करते हैं टेम्परेचर लेके करते हैं, यहाँ रिवर्सिबल बोला नहीं है तो इसलिए करेंगे नहीं, इसलिए 40% आंसर हो जाएगा चुपचाप। वेरी गुड वाइस। चलो एच ए बाई के पी इज देन एडिशन ऑफ पिन टू द सर्फेस इंक्रीजेस द हीट ट्रांसफर वेयर एच इज कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट इज एरिया पी इज पेरीमीटर के इज थर्मल कन्वेक्टिविटी ऑफ मटेरियल। माय डियर बताओ एच ए बाई के पी क्या होना चाहिए। सो उससे पहले आपको क्या पता होना चाहिए माय डियर, इफेक्टिवनेस। इफेक्टिवनेस क्या होता है दैट यू हैव टू टेल मी, इट इज व्हाट क्यू विथ फिन क्यू विदाउट फिन। अरे इफेक्टिवनेस ऑफ फिन को अगर शॉर्ट में बोला जाए तो क्या है, ये है माय डियर क्यू व्हाट, क्यू विद फिन विदाउट फिन राइट, हीट ट्रांसफर विद फिन कम होगा ज्यादा होगा एंड क्यू विदाउट फिन करेक्ट ना, यही होगा ना माय डियर। और ये आपका आता कितना है जब आप इस पर डिराइव करते हैं तो ये क्या आता है माय डियर, हाइपरबोलिक टैन हाइपरबोलिक, याद आ रहा है कुछ धुआं धुआं सा ml अंडर रूट क्या आता है बच्चा पार्टी, एच ए वाई के पी आता है कि नहीं आता, बिल्कुल आता है सर एच ए वाई के पी। अब मेरे को बताओ आपके सामने मैंने वो बना दिया है फॉर्मूला, ये बताओ ये क्या होना चाहिए, ये लेस देन होना चाहिए वन या ग्रेटर देन वन होना चाहिए राइट। सो व्हाट इज द वैल्यू क्या होना चाहिए, लेस होना चाहिए किससे वन से, इट्स वैल्यू शुड बी लेसर देन वन। वेरी गुड पॉइंट, इट शुड बी लेस देन वन। अरे यार ये वैल्यू लेस होगी, अगर ये वैल्यू लेस देन वन होगी तभी तभी इफेक्टिवनेस ज्यादा आएगी ना भाई साहब। नंबर थ्री विल बी द राइट ऑप्शन, इट्स नॉट टू। किरण जाधव मोस्ट वेलकम, सोमेश सोमेश केशारी हियर वी गो। द ग्राइंडिंग व्हील A60G7 बी इज सॉफ्ट और व्हाट, इट इज सॉफ्ट और व्हाट। सो माय डियर आई विल टेल यू, देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो मैं जो बोल रहा हूं कि कभी भी जो हार्डनेस है व्हील का अगर ए से एच के बीच आ रहा है याद रखना, ए और एच तक अगर लेट आ रहा है तो वो क्या होता है माय डियर, सॉफ्ट होता है। क्या होता है वो सॉफ्ट व्हील होता है, और अगर आई से पी तक आ जाए तो मीडियम सॉफ्ट होता है, आई से पी तक आ जाए तो ये मीडियम सॉफ्ट होता है माय डियर, ठीक है मीडियम, ना सॉफ्ट ना हार्ड। लेकिन अगर क्यू से जेड के बीच में है तो माय डियर ये क्या होगा, हार्ड होगा। यहाँ पे क्या आया है जी, यहाँ पे जी आया है कि नहीं आया राइट, ये ए नहीं है, ये एब्रेसिव का मतलब दिखा रहा है, जी आया है, जी किसमें आ रहा है सॉफ्ट में, तो क्या हो जाएगा आंसर सॉफ्ट, ध्यान रखिएगा। वो तो नोटिफिकेट वो तो हमारा उसके लिए है कि दैट कौन से सिक्वेंस में नेमिंग होता है, यहाँ पूछा है कि वो सॉफ्ट है कि हार्ड है, तो ए से एच के बीच क्या होता है सॉफ्ट, आई से पी के बीच मीडियम एंड क्यू से जेड के भी हार्ड होता है, दैट यू हैव टू कीप इन माइंड। फॉर अ रिवर्स कार्नोट साइकिल विच फिगर रिप्रेजेंट द वेरिएशन ऑफ अ टी एल फॉर अ डिफरेंट वैल्यू ऑफ सीओपी ऑफ अ कॉन्स्टेंट वैल्यू टी एच इज इक्वल टू 300। अब आपको बताना है सीओपी किसके लिए पूछ रहा है, डिफरेंट वैल्यू ऑफ सीओपी माइंड प्लीज बताएं, रिवर्स कार्नोट रेफ्रिजरेटर मतलब टी एल अपॉन टी एच माइनस टी एल, कौन सा करेक्ट होगा, कौन सा करेक्ट होगा बच्चा पार्टी, यू हैव टू टेल मी। हाँ जी बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी, देखो मेरी बात देखो जल्दी से, अगर ढंग से देखो तो कौन सा ऑप्शन सही होगा माय डियर। वेरी गुड
वेरी गुड, गॉट इट, समझ गए आप लोग, पकड़ लिया ये वाला सर। अरे सर जैसे जैसे आप टीएल बढ़ाओगे ना सीओपी बढ़ जाएगा, ठीक है। अब कुछ लोगों को ऐसे सर यहाँ भी तो है टीएल, और मैं आपकी शंका दूर किए देता हूँ, वन अपॉन टीएच अपॉन टीएल माइनस वन कर दिया। अब मेरे को बताओ अगर मैं टीएल बढ़ाऊंगा तो ये क्वांटिटी क्या होगी, छोटी, छोटी माइनस वन ये बहुत ज्यादा छोटी, तो वन माइनस छोटी बहुत बड़ी, तो क्या होगा सीओपी बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, राइट। तो मतलब ऑप्शन नंबर टू इज माय ऑप्शन। बच्चा बाड़ी समझ आया कि नहीं आया, वेरी गुड, हियर वी गो। बच्चा बाड़ी डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। पेपर नेटवर्क हैज 9 एक्टिविटीज ऑन द क्रिटिकल पाथ। क्रिटिकल पाथ में 9 एक्टिविटीज है, स्टैंडर्ड डेविएशन उनका 3 है, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द क्रिटिकल पाथ विल बी, सो स्टैंडर्ड डेविएशन आप पूछ रहा है क्रिटिकल पाथ, और हर एक्टिविटी का उन्होंने दिया है। स्माइडर क्या करते हैं, जो आप कैलकुलेट करना होता है तो क्या करते हैं, सम ऑफ वेरिएंस अलोंग क्रिटिकल पाथ कर देते हैं। अरे हाँ या ना बच्चा बाटी, तो सिग्मा इज इक्वल टू 3 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर एंड डैश डैश डैश, ये कितने बार रहेगा, 9 बार, कितने बार रहेगा, 9 बार रहेगा, 9 टाइम्स है ना। अरे प्लस 3 आएगा, फिर 3 का स्क्वायर, फिर 3 का स्क्वायर, माय डियर 9 को 9 बार ऐड करोगे तो क्या आएगा, 81, तो सिग्मा कितना आ जाएगा, 9 ना आ जाएगा। बात समझी है, हवा लगी कि नहीं लगी, हवा लगा, वेरी गुड। चलो एस हरी, वेरी गुड माय डियर, आई होप एवरीबॉडी गॉट इट। 9 टाइम्स, अरे भैया 3 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर ऐसे 9 टाइम्स लिखो, क्योंकि यहाँ पे कितनी एक्टिविटीज है, 9 है ना, और हर एक का कितना दिया है, 3 दिया है, तो सिग्मा क्या होता है, हर एक्टिविटी का वेरियंस स्टैंडर्ड डेविएशन उनका समेशन होता है, उसके स्क्वायर का समेशन, तो 3 का स्क्वायर 9 करोगे, 9 9 9 9 9 9, आंसर क्या जाएगा, 81 अंडर रूट 81 9 आ जाएगा आंसर। हियर वी गो। अरे भाई पिक्चर यहां पे कहां है, यहां पिक्चर कहां है, हियर वी गो। इफ द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पंप आर एज शोन इन द फिगर, व्हाट इज द रिप्रेजेंटेड बाय एब्सिसा। पहले कुछ लोगों को एब्सिसा का मतलब ही नहीं पता, एब्सिसा का मतलब होता है बेटा एक्स एक्सिस, एंड ऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है, वाई एक्सिस, कुछ लोगों को ये नहीं पता होता, ठीक है। अब मेरी ये बात बताओ कि यहां पे क्या होगा, यहां पे तो ब्रेक हॉर्स पावर इफिशियंसी ये सब आ गया, ठीक है, यहां पे क्या होता है, यहां पे होता है माय डियर क्या, क्यू फॉर क्वीन, और हमारा क्वीन कौन है, डिस्चार्ज, क्या होता है बेटा, हेड नहीं होता है, डिस्चार्ज होता है, ये जो ग्राफ बना है दैट इज फॉर डिस्चार्ज, पंप बोला है, पंप, इट इज फॉर डिस्चार्ज, आई होप यू गॉट इट माय डियर, ये डिस्चार्ज के लिए था माय डियर, ओके, सो हियर वी गो, चले आगे। चलो भाई साहब, इंटरनल कंबशन इंजन ड्यूरिंग कंप्रेशन स्ट्रोक द हीट रिजेक्टेड टू द कूलिंग वाटर इज दिस मच, ओके, वर्क इनपुट इज 200 किलो जूल पर केजी, चेंज इन इंटरनल एनर्जी, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, जिंदाबाद। du is equal to what my dear, dq minus dw, क्या जाएगा आंसर, dq कितना दिया है बच्चा पार्टी, रिजेक्टेड है, तो रिजेक्टेड है तो माइनस 80, ये माइनस साइन एज इट इज, लेकिन यहां इन्होंने बोला है इनपुट, इनपुट है मतलब नेगेटिव होगा, ये प्लस 200 माइनस 80, क्या जाएगा 120, आंसर क्या होगा, 120 पॉजिटिव या नेगेटिव, बोलो भैया, अरे भैया पॉजिटिव आंसर आया तो पॉजिटिव तो लोगे, वेरी गुड 120, वेरी गुड दाना बाला नायडू, मोस्ट वेलकम माय डियर, हियर वी गो, आई हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन। टू सिलेंडर इनलाइन इंजन विद आइडेंटिकल सिलेंडर्स हैज द क्रैंक एट 180 डिग्री टू द ईच अदर, व्हेन द इंजन रन्स द अनबैलेंस फोर्सेस आर, आई रिपीट वंस अगेन, व्हेन टू सिलेंडर इनलाइन इंजन इनलाइन विद आइडेंटिकल सिलेंडर्स क्रैंक एट व्हाट माय डियर 180 डिग्री टू ईच अदर, व्हेन द इंजन रन्स एट unbalanced forces are what my dear, only secondary, only primary or combination, so please be careful my dear, हाँ जी बच्चा पार्टी, please tell me, बताओ क्या होगा 180 degree पे, सिर्फ भैया secondary force आएगा, primary नहीं आएगा, primary नहीं आएगा, that is what my dear, it should be only secondary force, only secondary, it's not one, both primary and secondary, अरे zero हो जाएगा, जीरो हो जाएगा बेटा, जीरो हो जाएगा, आई होप यू गॉट इट, ओनली सेकेंडरी, जो मैग्नीट्यूड होगा वो जीरो आ जाएगा, पुट करके देखो कॉस थीटा में वैल्यू,
ओके अरे कॉस 90 जीरो तो कॉस 180 भी तो जीरो, यही से दिमाग लगा लो। कॉस आता है ना उस फॉर्मूले में, एंड एलिवेटर हैज द मास ऑफ कितना 5000 केजी व्हेन द टेंशन इन द सपोर्टिंग केबल इज 60 किलोन्यूटन एक्सेलरेशन ऑफ द एलिवेटर नियरली। आपसे क्या पूछ रहा है, उसका एलिवेटर का जो एक्सेलरेशन होगा वो कितना होगा, ये पूछ रहा है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आप आसानी से कर सकते हैं। कैसे माय डियर, देखो ये हो गए, इसके अंदर आप ठीक है चुन्नू से मुन्नू से राइट। अब ये कहां जा रहा है, ये ऊपर जा रहा है क्या, एक्सेलरेशन ऑफ एलिवेटर इज नियरली ओके टेंशन सपोर्टिंग। तो माय डियर मेरी बात सुनो, ये इधर जाएगा, ये वेट नीचे आएगा और ये मूव भी ऊपर करेगा राइट। और ये क्या है माय डियर, ये क्या होगा टेंशन, क्या हो जाएगा टेंशन, एक्सेलरेशन ये टेंशन करेक्ट। बच्चा पार्टी ये बात समझ में आ गई। सो माय डियर क्या ये चीज लिख सकता हूं मैं, टी माइनस एम जी इज इक्वल टू एम ए फोर्स। अरे भैया फोर्स, यस और नो, एफ इज इक्वल टू एम ए राइट। सो इट शुड बी व्हाट माय डियर 60,000 किलोन्यूटन में है, 60,000 कर दो माय डियर। वेट कितना दिया है 5,000 ठीक है, यस और नो माय डियर, इनटू 10 कर दो और इसको भी माय डियर क्या कर दो 50,000 5,000 इनटू ए कर दो, आंसर आ जाएगा। So, आपका आंसर आ जाएगा माय डियर, यहां से ए कितना आ रहा है बच्चा पार्टी, लेट मी नो व्हाट इज द आंसर फॉर दिस वन। बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट, ए कितना आ गया 4.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। Somebody have answer 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर राइट राइट ओके वेरी गुड प्रदीप नायडू वेरी गुड दैट इज 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आई होप एवरीबॉडी गॉट इट, यस बच्चा पार्टी प्लीज लेट मी नो। हियर वी गो, ए गेटिंग रेशियो ए बी सी व्हाट ए स्टैंड फॉर, जो ए बी एंड सी इसमें ए स्टैंड फॉर व्हाट माय डियर, ए स्टैंड फॉर बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी, यस बी फास्टर, इट इज एस आर जी, बोला था मैंने आपको पहले भी, यस और नो, ये स्प्रू एरिया, ये रनर एरिया एस आर जी एंड दिस इज व्हाट माय डियर गेट एरिया राइट ना, इट इज ए स्टैंड फॉर स्प्रू एरिया नंबर थ्री, नंबर थ्री स्प्रू रनर गेट वेरी गुड शिवानी हरीश शांति नट्टा मिस्टर मैकेनिकल नायडू वेरी गुड। हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन माय डियर, द टेम्परेचर वेरिएशन इन द बॉडी विद नेगलिजिबल टेम्परेचर ग्रेडियंट इन अनस्टेडी स्टेट हीट कंडक्शन इज व्हाट माय डियर, लीनियर होगा हाइपरबोलिक होगा पैराबोलिक होगा क्या होगा, बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी क्या होगा माय डियर, क्या लिखते हैं आप, क्या लिखते हैं बच्चा पार्टी, ये लिखते हैं ना फॉर्मूला, क्या लिखते हैं माय डियर, टी इज इक्वल टू टू दू T minus T infinity upon T minus T infinity is equal to e raised to power minus h a t upon rho v c। याद आ रहा है तो माय डियर क्या होगा ऑप्शन, ऑप्शन क्या होगा, अरे e लगा है ना एक्सपोनेंशियल दिख रहा है ना, तो आंसर क्या हो जाएगा एक्सपोनेंशियल। अरे भारतीय एजुकेशन पीडीएफ हमारा इट इज अवेलेबल इन द टेलीग्राम ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल रहता है पीडीएफ, नहीं होगा बताइए, नहीं होगा तो प्लीज लेट मी नो। यस ओमकार हरेश टूनिंग वाइफ शांति किरण एवरीबॉडी प्लीज लेट मी नो, टेलीग्राम ग्रुप में नहीं अवेलेबल है। अभेद द कॉमन लुब्रिकेशन सिस्टम यूज इन आईसी इंजन ऑफ एन ऑटोमोबाइल इज कॉल्ड माय डियर, एक होता है पेट्रोल ऑयल, पेट्रोल ऑयल जो हमारी पहले की गाड़ियां होती थी, पापा का स्कूटर चेतक वाला 90s में क्या करते थे पेट्रोल डालते थे और एक पुड़िया फाड़ के और डलवाते थे राइट ना, दैट पॉकेट समथिंग लाइक पैकेट इज राइट, सो दैट वाज पेट्रोल प्लस ऑयल दैट इज पेट्रोल प्लस ऑयल लुब्रिकेशन सिस्टम। बट राइट नाउ नाउडेज वी आर यूजिंग व्हाट माय डियर अ प्रेशर फीच, सो प्रेशर जो फोर्स होता है वो प्रेशर से जनरेट कराते हैं, सो इट इज व्हाट माय डियर प्रेशर फीच वेरी गुड। नहीं आती है ओके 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 आई विल फॉरवर्ड योर कंसर्न माय डियर टू कंसर्न अथॉरिटीज, जस्ट होल्ड ऑन।
तो बच्चा पार्टी हियर वी गो, फॉरवर्ड कर दिया है, अभी अवेलेबल हो जाएगा, डोंट वरी। फॉर एन इंक्लाइन प्लेन इन अ रेक्टेंगुलर ब्लॉक सब्जेक्टेड टू टू म्यूचुअली परपेंडिकुलर नॉर्मल स्ट्रेसेस 1000 मेगापास्कल एंड 400 मेगापास्कल एंड शियर स्ट्रेस 400 मेगापास्कल मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस विल बी। आपसे पूछ लिया मैक्सिमम नॉर्मल स्ट्रेस, माई डियर हाउ यू कैन आइडेंटिफाई, हाउ यू कैन डिटरमाइन, यस एनीबडी ऑफ यू प्लीज लेट मी नो बच्चा पार्टी। नॉर्मल स्ट्रेसेस यार, नॉर्मल स्ट्रेसेस पूछा है, इट शुड बी वॉट। बच्चा पार्टी प्लीज प्लीज लेट मी नो, यस माई डियर बी फास्ट, इट शुड बी, इट शुड बी वॉट, यस माई डियर इट शुड बी सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई। अरे सिग्मा वन टू क्या हो जाएगा माई डियर, सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई बाय टू प्लस माइनस अंडर रूट, अंडर रूट क्या होगा माई डियर, सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई माइनस बाय टू का स्क्वायर प्लस वॉट माई डियर टाउ एक्स वाई का स्क्वायर, करेक्ट ना। सो माई डियर कितना आ जाएगा ये, कितना आएगा ये, बच्चा पार्टी ये आ जाता है कितना, ये आ जाएगा आपका 700 प्लस माइनस 500, राइट। तो हमारे पास सिग्मा वन एक आ जाएगा, हमारे पास 700 माइनस 500 तो आएगा एक टू 200 और एक आएगा हमारे पास 1200, और हमसे लेकिन मैक्सिमम वाला पूछा है तो आंसर क्या देखेंगे हम, 1200 वाला हमसे मैक्सिमम पूछा था। नहीं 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 किरण, दैट इन ट्रक्स वगैरह बसेस वगैरह में हम प्रेशर वाला यूज करते हैं, ओके 1200 विल बी द राइट ऑप्शन। कैविटेशन कैन टेक्स प्लेस इन केस ऑफ, कैविटेशन कहां होगा बच्चा पार्टी, कैविटेशन कैन टेक्स प्लेस इन अ केस ऑफ व्हाट माय डियर, देखो पेल्टन व्हील में होगा क्या, बिल्कुल नहीं होगा। फ्रांसिस में होगा, रेसिप्रोकेटिंग में, यस सेंट्रीफ्यूगल में, दैट इज बीसीडी ऑप्शन नंबर थ्री, यस और नो बच्चा पार्टी, ऑप्शन नंबर थ्री होगा, यस और नो, यस माय डियर, ओके यस और नो। अच्छा ये बताओ ये टर्बाइन में कहां होगा, बाकी तो आप दोनों बता दोगे ये वाले, इसमें कहां होगा, इसमें, इसमें कहां होगा, ये होगा माय डियर आउटलेट ऑफ रनर, या तो और यू कैन से व्हाट माय डियर, इनलेट ऑफ ड्राफ्ट ट्यूब, इनलेट ऑफ डीटी, डीटी मींस ड्राफ्ट ट्यूब बेटा, जो ड्राफ्ट ट्यूब होगी उसके इनलेट में या तो रनर के एग्जिट में, ओके आइदर इट कैन बी एग्जिट ऑफ रनर और माय डियर इनलेट ऑफ डीटी दैट इज ड्राफ्ट ट्यूब, ड्राफ्ट ट्यूब के इनलेट में, बोथ आर सेम थिंग। व्हाइल सॉल्विंग एलपीपी डिफाइंस बाय एन वेरिएबल्स एंड एम इक्वेशंस एम लेस देन एन, ओके थ्रू सिंप्लेक्स मेथड, व्हाट माय डियर सिंप्लेक्स मेथड, बेसिक सॉल्यूशंस आर डिटरमाइंड बाय सेटिंग एन माइनस एम वेरिएबल्स इक्वल टू जीरो एंड सॉल्विंग एम इक्वेशंस टू ऑब्टेन सॉल्यूशंस फॉर रिमेनिंग एम वेरिएबल्स प्रोवाइड्स द रिजल्टिंग सॉल्यूशंस आर यूनिक, दिस मींस दैट मैक्सिमम नंबर ऑफ बेसिक सॉल्यूशन इज, सो मैक्सिमम नंबर ऑफ बेसिक सॉल्यूशंस क्या होगा माय डियर, बच्चा पार्टी प्लीज टेल मी व्हाट इट शुड बी, इट शुड बी, अगर आपने पढ़ा है अच्छे से तो आंसर आएगा, वेरी गुड अभित इट्स राइट, नो नो नायडू इट्स नॉट थ्री, वेरी गुड तुषार, आदर्श आदर्श इट्स वन बेटा नॉट टू, इट इज व्हाट माय डियर एन फैक्टोरियल अपॉन एन फैक्टोरियल इनटू एन माइनस एन फैक्टोरियल। अब राइट नाउ द पीपल विल आस्क कि सर ये कैसे आएगा, सो माय डियर जब डेरिवेशन करते हैं हम लोग तो डेरिवेशन करना पड़ेगा, उसको काफी टाइम लग जाएगा, सो इट्स बेटर कि आप लोग याद रखें कि जब एम लेस देन एन होगा उस टाइम पे ये मैक्सिमम नंबर ऑफ सॉल्यूशंस आने का चांस बनता है माय डियर, ओके आई होप यू गॉट इट राइट, ओके सो हियर वी गो। V1, V2 are initial velocity of two body making direction direct collision. U1, U2 are their respective velocities after collision. Then coefficient of restitution. E पूछ रहा है. E क्या होता है my dear? Velocity of separation. Yes or no? And velocity of approach. Velocity of separation. Correct ना? And velocity of approach. ये होता है बच्चा पार्टी. Correct ना? अब मेरे को ये बताओ बात. कि वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन मतलब क्या, अरे भैया कौन सा, ये वाला रिस्पेक्टिव वेलोसिटी आफ्टर कोलिजन दैट इज व्हाट, u1 माइनस u2 डिवाइडेड बाय व्हाट बेटा, v2 माइनस v1, करेक्ट, सो इट शुड बी ऑप्शन नंबर 1। नाउ माय क्वेश्चन इज, मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन है तो e इज इक्वल टू वैल्यू क्या होगा, यस और नो, अगर परफेक्टली
what I said, elastic collision hai, then my dear, E is equal to 1. But it should be, agar perfectly inelastic ho gaya to, perfectly inelastic hai, that means what my dear, plastic hai, to E is equal to what beta? E is equal to what my dear, 0, 0. लेकिन अगर उन्होंने बोला इन इलास्टिक कोलिजन है तो देखो परफेक्टली इलास्टिक एंड परफेक्टली इन इलास्टिक सॉरी परफेक्टली इन इलास्टिक एंड इन इलास्टिक में बहुत अंतर है. अगर इन इलास्टिक पूछा है सर ऑप्शन शुड बी कि क्या होगा ई लेस देन वन हो. ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे बेटा. वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट. There are end decks on the driving shaft, end to disc on the driven shaft, multiplied cuts, then the number of pairs of contact. My dear, kya tha? We have already done this. N1 plus N2 minus 1. Right? Number 2 option is right. Right now, bacha badi. Bolo re baba. N1 plus N2 minus 1. That is number 1. Okay? Here we go for next one. Chale aage. That is number 1. Sorry, number 2. The damping coefficient. 10. Newton second per meter, mass of the body 5 kg and the angular velocity 240 rad per minute. Minute mein hai, second mein nahi hai, dhyan rakhna. Damping ratio puncha hai aapse. Damping ratio zeta. Kya puncha hai beta? Zeta puncha hai, zeta. So right, so my dear, ek formula hai aapke paas. What my dear? 2 zeta omega n. Kya formula? 2 zeta omega n is equal to c by m. Correct? Yehi hai. Are hai ki nahi hai? Bolo re bacha part. Yes or no? अब ओमेगा एन मिनट में देकर है, सेकंड में करना है तो क्या करोगे? 240 डिवाइडेड बाय 60, ये हो जाएगा 4. सो माय डियर, मेरा आ जाएगा 2 जीटा. दैट इज व्हाट माय डियर. सी का वैल्यू कितना है माय डियर? यस, इट इज 10. देखो दिया हुआ है. मास की वैल्यू कितनी? 5 × 4. जीटा कितना आया बच्चा पार्टी? जीटा विल बी व्हाट? 0.25. आया कि नहीं आया? इट इज व्हाट? अंडर डैम्प. नंबर 1. क्वेश्चन को जूम क्यों करना है? क्वेश्चन इज नॉट विजिबल टू यू. यस बच्चा पार्टी, प्लीज लेट मी नो ऑल ऑफ यू वेदर इट इज विजिबल टू यू और नॉट. बिकॉज हियर समबडी सेड, विपिन सेड दैट सर क्वेश्चन को जूम करिएगा. क्वेश्चन विजिबल नहीं है. व्हाट आई एम सेइंग, शिवानी आदर्श ट्यूनिंग वाइज, प्लीज लेट, विजिबल है, सबको विजिबल है भाई साहब. विपिन, व्हाट हैपेंड माय डियर विपिन, क्या हुआ? आपको नहीं दिख रहा? The obtained graph in a maximum principal strain theory. Maximum principal strain theory में जो graph बनता है वो कौन सा बच्चा है बच्चा पार्टी? Maximum principal strain theory. Remember, हाँ? Maximum principal strain theory मतलब कौन सी theory है ये? ये कौन सी theory है बेटा? याद आ रहा है? ये नाम मत भूलो, मैं बार बार बोल रहा हूँ. Saint Venant theory है, right? तो इसमें जो shape बनता है वो shape कौन सा बनता है बेटा? बोलो जल्दी से. Rhombus नहीं बनता है? क्या बनता है माय डियर, प्लीज टेल मी. सेंट वेलेंस थ्योरी में क्या बनता है? रोम्बस. वेरी गुड. क्लैरिटी, तो आप पिक्सल्स बढ़ाओ अपने, क्लैरिटी बढ़ाओ आप. 360p में देखो ना, रोम्बस नॉट हेक्सागन, इट इज रोम्बस. आई रिपीट, धनंजय शांति नट्टा, वेरी गुड. आई से दैट यू शुड इंक्रीज द पिक्सल्स. Gutter is provided in. My dear, we have seen this question yesterday as well. Yes, it's a revision kind of question. My dear, please tell me. Gutter is provided in where? Where? Very good. No. Home car? No. Very good, Abhit. Abhit, very good. Shivani, Harish, very good, my dear. That is closed eye forging. Closed eye. Very good, Naidu. Adarsh, Farooq, Pradeep, Bachcha Party, I want to let you know, those who are new, we have a daily class at 3 p.m. डेली हमारे पास क्लास होता है. किसका बच्चा पार्टी? HPCL एंड HAL का. एंड वेरी सून विल कम अप विद द अनदर सेशन एज वेल. स्फीयर 1 विद डाया 0.1 मीटर इज कंप्लीटली एनक्लोज्ड बाय अनदर स्फीयर 2 डाया 0.4 मीटर व्यू फैक्टर 1.2. माय डियर देखो, ये पहला स्फीयर, ये दूसरा स्फीयर, ठीक है ना. अब हमसे क्या पूछा है? हमसे व्यू फैक्टर पूछ रहा है, राइट ना. सो माय डियर, हाउ वी कैन कैलकुलेट व्यू फैक्टर? इट्स वेरी सिंपल. क्या हो जाएगा माय डियर, प्लीज टेल मी. हाँ जी बच्चा, A1, बोलो भाई, बोलो बच्चा पार्टी. अरे भाई, A1F12 इज इक्वल टू A2F21, करेक्ट? यस और नो माय डियर? आपसे क्या पूछा है? F12 माय डियर, 1 से तो पूरा जा रहा है ना, मतलब 1 हो जाएगा डायरेक्ट, कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं है.
डायरेक्ट वन हो जाएगा, डायरेक्ट वन हो जाएगा। ओके आई होप यू गेट, आई होप यू गॉट इट। तो भी नहीं दिख रहा विपिन, तो फिर तो यार बहुत दिक्कत है। टेंशन इन केबल सपोर्टिंग लिफ्ट मूविंग डाउनवर्ड, क्या जा रही है, नीचे जा रही है। इस हाफ द टेंशन व्हेन द मूविंग अपवर्ड एक्सेलरेशन ऑफ द लिफ्ट इज। अभी एक्सेलरेशन ऑफ लिफ्ट जब क्या पूछ रहा है, पहले जब एक बात सुन लो, जब अगर मूव करेगी आगे, मेरी बात सुनो, ये लिफ्ट हो गई ठीक है, नीचे से रिएक्शन लगेगा, ऊपर से वेट आएगा राइट, और ये क्या जा रही है, ऊपर जा रही है। तो इस टाइम पे इसका क्या होगा माय डियर, जो लग रहा होगा दैट इज एम ए लग रहा होगा राइट। अब एक और काम करते हैं, इसको हम नीचे भेजते हैं लिफ्ट, डब्लू तो नीचे ही लगेगा, डब्लू तो नीचे लगेगा, आर टू भी वैसे ही लगेगा, ये आर टू मान लो, ये आर वन मान लो, एम ए नीचे आ गए करेक्ट ना बच्चा बाटी, बोलो भाई आर वन क्या हो जाएगा माय डियर, आर वन इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम जी प्लस एम ए हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अरे ये आर वन क्या हो जाएगा, ये एम जी, डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम जी ये प्लस एम ए, आर टू क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी, आर टू विल बी वॉट माई डियर, एम जी माइनस एम ए करेक्ट। अब उसने क्वेश्चन में दे रखा है कि जो अपवर्ड जब जा रहे हो तब क्या हो रहा है, डबल है उसका राइट, डाउनवर्ड का। तो माई डियर ये दिया हुआ हमें क्वेश्चन में, एम जी प्लस एम ए जो अपवर्ड जा रहा है ये डबल है किसका, इसका करेक्ट, इसका ही डबल है राइट। सो माय डियर यहां से एक्सेलरेशन ना निकल आएगा आपका, एक्सेलरेशन आ जाएगा कितना बेटा, जी बाय थ्री करके देखो, सॉल्व करो आ जाएगा आंसर, वेरी गुड, ऑप्शन नंबर टू इज राइट, ऑप्शन नंबर टू इज राइट, वेरी गुड नायडू प्रदीप ट्यूनिंग वाइब्स एवरीबॉडी, हियर वी गो। बर्नौली इक्वेशन पी बाय रो प्लस वी स्क्वायर बाय टू प्लस जी जेड कॉन्स्टेंट इज वैलिड फॉर, इट इज वैलिड फॉर स्टेडी फ्लो, विस्कस फ्लो, इनकम्प्रेसिबल फ्लो, Which options are going to be correct? That I already discussed. मैंने इसको बहुत डिटेल में डिस्कस किया है पिछली दो तीन क्लास में। My dear, please tell me, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? क्या होना चाहिए माई डियर? हाँ जी बच्चा, स्टेडी फ्लो होना चाहिए, विस्कस नहीं होना चाहिए, आइडियल होना चाहिए, नॉन विस्कस होना चाहिए, इनकम्प्रेसिबल करेक्ट, फ्लो अलॉन्ग स्ट्रीम लाइन इट इज ऑल्सो करेक्ट, 1, 3, 4 विल बी राइट, ऑप्शन नंबर थ्री, ऑप्शन नंबर थ्री, वेरी गुड एवरीबॉडी, वेरी गुड हिमांशु, सारिका, आदर्श, एवरीबॉडी, बच्चा पार्टी, हियर आई गो। इन अ सिंपल गियर ट्रेन टू गियर्स ए एंड बी ऑफ सेम नंबर ऑफ टीथ आर कनेक्टेड बाय थर्ड गियर सी, इन बिटवीन देम इफ गियर ए इज रोटेटिंग क्लॉकवाइज, कैसा घूम रहा, ए गियर क्लॉकवाइज घूम रहा विथ अन आरपीएम, देन गियर बी इज रोटेटेड, और इसके बीच में क्या है, सेम नंबर ऑफ टीथ आर कनेक्टेड बाय थर्ड गियर, मतलब इन दोनों के बीच में क्या है माय डियर, एक गियर लगाया है, तो अगर ये क्लॉकवाइज घूमेगा तो ये एंटी क्लॉकवाइज, ये एंटी क्लॉकवाइज, तो ये बी गियर, ये ए गियर, ये क्लॉकवाइज, तो ये जो गियर है मान लो सी, ये आइडल गियर का काम करेगा, तो डायरेक्शन क्या हो जाएगी, जब भी कभी ऑड होता है तो क्या होता है माय डियर, एन आरपीएम ही होगा, एंड सेम डायरेक्शन में एक इसमें घूम रहा है, ए रोटेटिंग क्लॉकवाइज, तो ऑप्शन नंबर टू राइट, राइट ऑप्शन नंबर टू, थ्री मत लगा देना भाई साहब, थ्री मत लगाना गलती से भी, दैट इज ऑप्शन नंबर टू। एक बात याद रख लो, अगर नंबर ऑफ आइडलर गियर, मेरी बात सुन लो, नंबर ऑफ आइडलर गियर अगर इवन है तो डायरेक्शन अपोजिट होगा, लेकिन अगर नंबर ऑफ आइडलर गियर क्या है, ऑड है, तो डायरेक्शन सेम होगा, ये बात ध्यान में रखनी है बेटा ठीक है। चले आगे, हियर वी गो माइंड, चले आगे बच्चा पार्टी, हियर वी गो। विच ऑफ द फॉलोइंग मेथड इज यूज टू चेक द ऑप्टिमैलिटी टेस्ट ऑफ अ ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, ऑप्टिमैलिटी टेस्ट हम किससे करते हैं बच्चा पार्टी? हाँ जी, हाँ जी बच्चा पार्टी, ऑप्टिमैलिटी टेस्ट किससे करते हैं हम लोग? स्टेपिंग स्टोन वगैरह याद आ रहा है आपको, धुआं धुआं सा। एक मेथड होती है स्टेपिंग स्टोन, जो कि ऑप्शन में दी नहीं है, ये इससे हम क्या करते हैं, ऑप्टिमैलिटी टेस्ट करते हैं, लेकिन एक मेथड और है, कौन सी? वेरी गुड, वेरी गुड, हर जगह कहीं ना कहीं अच्छे मॉडिफाइड, बहुत हॉरिबल है फिलहाल इंडिया, अगर ऐसा हो गया तो फिर सबसे ज्यादा परेशान है युवा इस मेथड से राइट ना, जैसे कि इंडस्ट्रियल में परेशान होते हैं मैकेनिकल इंजीनियर, वैसे इस वर्ड से पूरा भारत परेशान है आज। हियर वी गो, स्टैटिक लोड इज माउंटेड एट द सेंटर ऑफ द शाफ्ट रोटेटिंग एट अ यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी, द शाफ्ट विल बी डिजाइन फॉर माय डियर,
किसके लिए डिजाइन करते हैं शाफ्ट? स्टैटिक लोड इज माउंटेड ऑन द सेंटर ऑफ द शाफ्ट रोटेटिंग एट अ यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी। दिस शाफ्ट विल बी डिजाइन फॉर, माय डियर कैन यू टेल मी किसके लिए डिजाइन किया हमने शाफ्ट? बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट। अरे भैया स्टैटिक लोड इज माउंटेड एट द सेंटर ऑफ द शाफ्ट रोटेटिंग एट यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी। दिस शाफ्ट विल बी डिजाइन फॉर व्हाट? फटिक लोडिंग के लिए भाई साहब, फटिक लोडिंग के लिए। वेरी गुड, फटिक लोडिंग, फटिक, वेरी गुड, हियर आई गो। चलो सही है। सरफेस क्रैकिंग ऑकर एट लो टेम्परेचर इन हाइड्रोस्टैटिक एक्सट्रूजन इज नोन एज, माय डियर क्या बोलते हैं उनको, क्या बोलते हैं बच्चा पार्टी उसको? सरफेस क्रैकिंग ऑकरिंग एट लो टेम्परेचर इन अ हाइड्रोस्टैटिक एक्सट्रूजन इज नोन एज, माय डियर कौन सा डिफेक्ट है बेटा, कौन सा डिफेक्ट है? क्या होगा? बाम्बू, वेरी गुड, बाम्बू डिफेक्ट। If section modulus of beam is increased, bending stress in the beam will what, my dear? Bending stress ki kya value hogi? That you have to tell me, my dear. Please be fast. Yes, bacha party, please tell me. Sigma kya hoga, my dear? Please tell me. Dekho, aap bending stress ka likhte ho M by Z. To sigma inversely proportional hua Z ke. Agar ye increase, to ye kya decrease? नंबर थ्री सिग्मा इज इक्वल टू एम बाय जेड होता है बच्चा पार्टी। सो अगर जेड इंक्रीज होगा तो स्ट्रेस क्या होगा, ड्रॉप हो जाएगा। ओके चलो भाई साहब, फॉर इरोटेशनल फ्लो डी स्क्वायर फाइव बाय डी एक्स स्क्वायर प्लस डी स्क्वायर फाइव बाय डी वाई स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो इज द इक्वेशन बाय कॉची रीमन, नहीं रेनॉल्ड्स नंबर है, सॉरी लैपलास है। क्या है माय डियर? लैपलास इक्वेशन है। कौन सा इक्वेशन है बेटा ये, कौन सा इक्वेशन है? लैपलास। आई होप यू गॉट इट, यस और नो बच्चा पार्टी? Shall I go ahead? चले आगे। अरे बोलो बच्चा पार्टी, यस और नो माय डियर? लैमिनार फ्लो ऑफ एयर प्रेनेंट नंबर 0.7 ओवर अ हीटेड प्लेट डेल एंड डेल्टी, ओके हाइड्रोडायनामिक बाउंड्री लेयर एंड थर्मल बाउंड्री लेयर डिनोट रिस्पेक्टिवली हाइड्रोडायनामिक एंड थर्मल बाउंड्री लेयर थिकनेस, देन माय डियर डेल बाय डेल्टी क्या होता है? पी आर रेस टू पावर 1/3। अब ये क्या दिया हुआ है? डेल बाय डेल टी इज वॉट माई डियर 0.7, राइट ना? 0.7 रेस टू पावर 1/3 आएगा, यस नो माई डियर? है कि नहीं? अरे वही आएगा कि नहीं आएगा? दैट इज वॉट माई डियर 0.7 1/3, ये आ जाएगा करीब करीब 0.88 के लगभग, जो भी आ रहा हो ये आएगा करीब 0.88 के लगभग, राइट ना? ओके माई डियर, अब मेरे को ये बताओ ये किससे, ये लेस देन वन है तो माई डियर डेल बाय डेल टी कैसे लिख सकता हूँ? लेस देन वन, तो माय डियर क्या बताओ? डेल इज लेस देन फ्रॉम डेल टी, करेक्ट? ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा बेटा? ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा? नंबर थ्री करेक्ट हो जाएगा डायरेक्ट वे में, राइट ना? अरे बोलो भैया, बोलो बच्चा पार्टी, यस और नो? वेरी गुड, दैट इज नंबर थ्री। रैंकाइन साइकिल विल अप्रोच टू कार्नोट साइकिल व्हेन? रैंकाइन साइकिल कार्नोट साइकिल के बराबर हो जाएगी एफिशिएंसी में, कब ऐसा होगा? कब माय डियर? वेरी गुड, when the number of what my dear, reheater or regeneration, keep in mind, Shanti Swarup Pandi, most welcome my dear, it should be what my dear? very good, regenerator jab increase kar doge to definitely Rankine cycle hai wo kya ban jayegi? Carnot cycle, kyunki Rankine cycle kya hota hai? Efficiency improve hota hai, okay, here I go next, chalo In a blanking and piercing operation, clearance between die and punch depends on, जो die और punch के बीच का जो clearance रहता है वो किस पे depend करता है? Die and punch के बीच का clearance किस पे depend करता है my dear? Please tell me. Die and punch के बीच का जो clearance होता है that will depend on what? My dear, please tell me. किस पे depend करेगा? Thickness पे, क्योंकि clearance क्या होता है my dear? क्या होता है clearance? ये होता है ना 0.0032 टी इनटू अंडर रूट ऑफ टाउ। सो माय डियर ये क्या हो गया? टी फॉर थिकनेस, सो थिकनेस ऑफ द शीट मटेरियल नहीं हो जाएगा? यस और नो बच्चा पार्टी? यस और नो? अरे बोलो बच्चा पार्टी। वेरी गुड पुरुषोत्तम भतर, मोस्ट वेलकम हिमांशु, मिस्टर मैकेनिकल, एवरीबॉडी यू आर मोस्ट वेलकम। हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन। A line OB is rotating with a constant angular velocity 4 radian per second in a counterclockwise direction. And block is sliding radially outward on it with a uniform velocity of 1.5 meter per second with respect to the rod as shown in the figure.
below. If OB is 2 meter, magnitude of absolute acceleration of the block at location A in meter per second square. My dear, आपसे क्या पूछ रहा है? आपसे पूछ रहा है acceleration, right ना? Yes or no, बच्चा पार्टी. So यहाँ पे एक सवाल बैठा लो दिमाग में कि यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी दी हुई है, करेक्ट ना? तो एक तो कोरियोलिस कंपोनेंट तो आएगा ही आएगा, रेडियल कंपोनेंट भी आएगा एक्सेलरेशन का, राइट ना? आएगा कि नहीं आएगा? व्हेन पॉइंट ए विथ रिस्पेक्ट टू ओ, राइट ना माय डियर? तो यहाँ पे पहले एसी निकाल लो, ये हो जाएगा ट्वाइस वी ओमेगा. सो माय डियर ये कितना आ जाएगा बच्चा पार्टी? 2 × 1.4 × 1.4, ये 1.5 है ना यूनिफॉर्म वेलोसिटी. ओके सो माय डियर कितना हो गया ये? ये हो गया 12 मीटर पर सेकेंड. रेडियल क्या होगा बच्चा पार्टी? आर ओमेगा स्क्वायर. आर आपको दिया है वैल्यू कितनी दी है माय डियर? आर ओमेगा स्क्वायर. सो आर दिया है 1, देखो दिया है आपको, दिया तो है यार कहीं ना कहीं. वो भी 2 मीटर, हमें लेना पड़ेगा आधा 1, कितना हो गया बेटा? 16 मीटर पर सेकेंड. दोनों का स्क्वायर कर दो और ऐड कर दो तो कितना आ जाएगा ये? 12 का स्क्वायर प्लस 16 का स्क्वायर अंडर रूट के अंदर, ये हो जाएगा ना टोटल एक्सेलरेशन. ये आ जाएगा माय डियर 12 × 144, ये आएगा 256. सो माय डियर ये करीब होता है 300-400 हो जाएगा, मतलब 20 आ जाएगा आंसर, राइट? यस नो माय डियर? शिवकांत डोंट वरी माय डियर, शिवकांत वी हैव अ डेली क्लास बेटा एट 3 PM, डोंट वरी. You can just refer my PDF. Any have any queries, please send your queries. Definitely, I will answer, my dear. 3 PM, at 3 PM, we have a daily class for HPCL and HAL, beta. ठीक है, mock test चला रहे हैं अभी. Most sensitive pressure measuring device among the following is, इसमें से most sensitive कौन सा होगा? क्या बोल रहा है? Most sensitive, बच्चा पार्टी, please tell me. Most sensitive, हाँ जी बच्चा, पहले क्या आएगा? सबसे कम किसका होता है? पीजोमीटर का कम होता है. सबसे ज्यादा सेंसिटिविटी का मैं आपको ऑर्डर ही बता देता हूँ, पीजोमीटर. उसके बाद बच्चा पार्टी, उसके बाद कौन आएगा? यूट्यूब मैनोमीटर. उसके बाद आएगा यूट्यूब मैनोमीटर. ओके, यूट्यूब मैनोमीटर. आफ्टर दैट व्हाट माय डियर? सिंगल कॉलम मैनोमीटर. व्हाट माय डियर? उसके बाद आएगा सिंगल कॉलम. एंड सबसे ज्यादा किसकी होगी? इंक्लाइन सिंगल कॉलम सेंसिटिव. सबसे ज्यादा सेंसिटिव होगा इंक्लाइन सिंगल कॉलम, राइट? दैट यू हैव टू कीप इन माइंड. सो माय डियर ऑप्शन नंबर 4 विल बी द राइट वन. ऑप्शन नंबर 4 विल बी द राइट वन. आई होप एवरीबॉडी गॉट इट. बच्चा वाड़ी डू हिट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. कटिंग टूल मैन्युफैक्चरर परचेस 2000 रैक एंड पिनियन पर ईयर फ्रॉम द गियर मैन्युफैक्चरर. द ऑर्डरिंग कॉस्ट इज व्हाट माय डियर? 100 rupees. ऑर्डरिंग कॉस्ट 100 rupees. ओके, एंड कैरिंग कॉस्ट पर यूनिट per year, that will be what? Rupees 10. EOQ, that is what, my dear? Under root of twice DCO by CH. Correct, my dear. Let me know the answer, please. Let me know the answer, please, bacha party. Be fast, my dear. It is, should be what, my dear? 2 into D is what? 2000. And my dear, CO ordering cost is what? 100 rupees. And here, they have already mentioned what, my dear? CH. That is what, my dear? 10. Under root ke andar hoga ye sab. Jo hoga. ये गुजर गया इसके साथ, क्या बचा बच्चा बाटी? 3, 1, 4, 0, मतलब 2 0 बाहर आ गए. 2 0 बाहर आ गया और 2 आ गया, मतलब आंसर 200 आएगा मेरा. वेरी गुड. वैकेंसी मैकेनिकल का डिस्कस करिए ना आदेश यादव जी. मैकेनिकल का जो वैकेंसीज मैंने कल ही डिस्कस कर दिया, एक वीडियो ऑलरेडी कर दिया है. मैकेनिकल का वैकेंसीज अगर बात करूं तो जेई के लिए, जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए कितनी आई है? 14 वैकेंसी. एग्जीक्यूटिव के लिए 3 वैकेंसी, मैकेनिकल के लिए 3 वैकेंसी, सॉरी जूनियर मैनेजर के लिए 3 वैकेंसी. ओके, बट हार मत मानना, उसमें भी अप्लाई करना भले ही फीस ज्यादा है. मोमेंट ऑफ फोर्स अबाउट एनी पॉइंट इज इक्वल टू द एल्जेब्रिक सम ऑफ मोमेंट ऑफ इट्स कंपोनेंट अबाउट दैट पॉइंट इज स्टेटेड बाय. माय डियर ये कौन सा थ्योरम है? ये कौन सा थ्योरम है बता दो तो जल्दी से. हाँ जी बच्चा, पॉलीगॉन तो गलती से मत बोलना, डीएलएमएड भी मत बोलना इसको. क्या है भाई डियर ये? हाँ जी बच्चा, इट इज व्हाट? वेरी गुड, वैरीगॉस थ्योरम. इट इज व्हाट माई डियर? इट इज नथिंग बट व्हाट? वैरीगॉस थ्योरम. हियर वी गो. इन आई सेक्शन शियर फोर्स इज शेयर्ड. माई डियर ये आई सेक्शन हो गया आपका. कौन सा सेक्शन? आई फॉर इंटेलिजेंट, आई फॉर आप, आई फॉर मैं. ठीक है, बस
बट एंड माय डियर होता कैसा है, ये कुछ ऐसा होता है, मैं रफली बना रहा हूं हाथ से, ऐसा कुछ होता है ना डायग्राम, ऐसा कुछ बनता है। इनको क्या बोलते हैं हम लोग, फ्लैंज, फ्लैंजेस बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं बेटा, ये जो पार्ट है ये बीच वाला, इसको बोलते हैं वेब। तो मैक्सिमम कौन शेयर करता है, वेब ना कर रहा, मोस्टली बाय वेब होगा ना कि फ्लैंज होगा। बच्चा पार्टी प्लीज आंसर, मोस्टली बाय वेब, वेब और फ्लैंज। माय डियर फ्लैंज, फ्लैंज, फ्लैंज नहीं होगा, वेब, इट शुड बी वेब। अरे देखो ना यार सेंटर पे डायग्राम के डिस्ट्रीब्यूशन देखो, सेंटर पे दिखा रहा है ज्यादा, ये देखो इतना सारा दिखा रहा है, इतना सारा, फ्लैंज में कितना कम है देखो। तो ये कौन होगा, वेबी तो होगा। बेट ऑन साइकिल वर्किंग बिटवीन टेम्परेचर लिमिट्स ऑफ 600 केल्विन एंड 400 केल्विन, व्हाट विल बी द साइकिल एफिशिएंसी फॉर मैक्सिमम वर्क कैपेसिटी, माय डियर टेल मी द आंसर फॉर दिस। आप लोग इसका आंसर बताओगे आज, आप लोग इसका आंसर बताओगे माय डियर, व्हाट शुड बी द आंसर फॉर दिस वन। बच्चा पार्टी प्लीज बी फास्ट, मैक्सिमम वर्क डन के लिए बोला है, सो माय डियर व्हाट, ईटा मैक्स हो जाएगा ना, दैट विल बी व्हाट, 1 माइनस अंडर रूट ऑफ व्हाट माय डियर, कैन यू टेल मी, यस ये ईटा मैक्स होगा कि ईटा ऑप्टिमम होगा, अरे भाई ईटा ऑप्टिमम होगा, ये इट इज व्हाट माय डियर, 1 माइनस अंडर रूट ऑफ T1 और T3, T minimum और T maximum. So my dear, it's T1, that is T minimum divided by T maximum. So my dear, it should be 1 minus under root. What my dear, क्या है under root में? T minimum 420 हो जाएगा, 1600 ये 400 हो जाएगा. My dear, answer कितना जाएगा बता दो जरा. It is 0.5. Very good. That is 0.5. 50% is the right option. Very good, Harish, Farooq, Purushottam, Pradeep, Sarika, Himanshu, Shanti, everybody. Yes, Mick, BV, Aditya. Aditya, very good. Hello, most welcome. Bhavgat, Vak, Swagat hai, aapla, kase ka hai? Sangla chalna hai? Vak sahib. The piezometric head in static liquid. Kya puch raha hai? That is, what is the piezometric head in static liquid? Remain constant only in horizontal position or what? Piezometric liquid head. Static piezometric head in a static liquid, my dear. It should be what? Increases linearly with depth below the face surface, right? Yes or no? हमने पढ़ रखा है बच्चा पार्टी. Okay, very good. So I hope everybody got it. Yes. This Rajesh, had you got it? Anybody have any doubt in this question? Please let me know, बच्चा पार्टी. Please be fast. कोई doubt होगा तो please let me know. अरे my dear, क्या होता है? P is equal to rho gh होता है ना मेरे भाई. P is equal to क्या होता है? Rho gh. तो जैसे जैसे ये depth बढ़ेगा वैसे वैसे ये बढ़ता जाएगा. That is pressure increase होगा. Linearly increase होगा. Single cylinder, four stroke engine operating 80% mechanical efficiency. Develops brake power 60. I'd indicated power and the power loss due to the friction respectively are. My dear, eta mechanical क्या बोलता है? Eta mechanical बोलता है कि Vp upon Ip. ये है मेरा 0.8, BP मेरा 60, IP मेरा निकल जाना है. IP कितना आ जाएगा मेरा? बच्चा पार्टी प्लीज लेट मी नो. सो IP विल कम अराउंड टू बी, माय डियर दैट विल बी कम अराउंड टू बी, कितना आ रहा है बच्चा पार्टी IP? यस, इट शुड बी 75. इट इज व्हाट, 75. IP इज इक्वल टू, वी नो दैट FP प्लस BP, वी हैव टू फाइंड आउट BFP. तो माय डियर इट इज व्हाट, 75, इट इज 60, सो इट इज व्हाट माय डियर, 15. So answer will be what? Indicated power and power loss. That is indicated power 75 and 15. Number four. Very good. Very good, everybody. Here we go for next one. Gas turbine is used in a counter flow heat exchanger of effectiveness 80. What is the value of NTU? And they have already mentioned using counter flow heat exchanger. Gas turbine mein. My dear, please tell me what should be the number of transfer units. Yes, effectiveness is what, my dear? That is what, NTU upon 1 plus NTU. It is given 0.8. NTU upon 1 plus NTU. My dear, can tell me NTU will be. Cross multiplication kar do, answer aa jayega. That will come 4. What, my dear? That will be 4. I hope you got it. Yes or no, bachcha pad. Very good. 4. 4 will be the right option. In a rolling operation, thickness. A rectangular piece is reduced from T1 to T2. The radius of both the rolls are equal to R. The angle of bite theta will be given by. Angle of bite पूछ रहा है theta कितना होगा? हाँ जी बच्चा. Angle of bite theta will be what my dear? T1 minus T2 क्या होता है my dear? T1 minus T2 delta H हो गया. 1 minus R into what my dear?
Can you tell me? Twice R, 1 minus cos theta. Yes or no, bacha party? Yes, sorry. Ulta likh diya maine. Sorry. It is what, my dear? Twice R, 1 minus cos of theta. Correct. Yehi hota hai. अरे होता कि नहीं होता, आपको क्या डिटरमाइन करना है, थीटा. सो माय डियर, टी वन माइनस टी टू बाय ट्वाइस आर इज इक्वल टू वन माइनस कॉस ऑफ थीटा. सो माय डियर, अब मेरे को बात देखो, कॉस थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा माय डियर, कॉस थीटा विल बी व्हाट, वन माइनस टी वन माइनस टी टू अपॉन ट्वाइस आर. होगा कि नहीं होगा भाई साहब? बिल्कुल होगा. सो माय डियर, थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, कॉस इनवर्स ऑफ दिस. So theta is equal to cos inverse of 1 minus t1 minus t2 upon twice r. That is number 1. Yeah, yeah, option number 1. Very good, Jay Prakash. Here we go, my dear. Subcooling in a vapor compression cycle. Subcooling se kya hoga? Refrigeration effect increase hoga. Refrigeration effect increase hoga. Right here. Aray, bana ke dikha dun. Chalo, bana ke dikha deta hun. Theek hai. Ye hota hai beta TS diagram. Maine bola ye Rambana diagram. Ye kya hai? Koi bhi kaam hoga, kaun karega? TS डायग्राम, ठीक है. अभी देखो आपका आरी कितना है बेटा, यहां से यहां है, ठीक है. अभी अगर आपने सब कूलिंग करा दी तो ये आरी यहां तक आ जाएगा, दैट इज 4 डैश. सो एच वन माइनस एच 4 डैश मतलब आरी बढ़ गया. इंक्रीज द रिक्वायर्ड वर्क, नहीं बिल्कुल गलत है. डिक्रीज द रिक्वायर्ड, नहीं उस पर कोई इफेक्ट नहीं करता. डज नॉट अफेक्ट द रिक्वायर्ड वर्क, इंक्रीज द रेफ्रिजरेशन इफेक्ट. नंबर 3 इज राइट. क्लासेस नहीं होती हरदीप सिंह जी. अरे हरदीप सिंह जी बिल्कुल मिल गया आपकी, बिल्कुल हम नोटिस कर रहे हैं. डेफिनेटली माय डियर, आई विल ट्राई माय बेस्ट. आपका जो कंसर्न है डेफिनेटली आई विल फॉरवर्ड इट टू द अथॉरिटीज एंड विल प्लान एंड डेफिनेटली विल कम. फिलहाल तो कोई नहीं हो रहा है हरदीप जी, फिलहाल क्लासेस नहीं हो रही है, बट डेफिनेटली विल प्लान एंड डेफिनेटली विल कम विद द बूम. डोंट वरी हिमांशु. सीओपी इंक्रीज होगा राइट. स्ट्रेस सेंसर एट अ पॉइंट ऑन अ प्लेन इज गिवन बाय 110 25 25 60 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर. The sum of the normal stresses at a plane making an angle 45 degree from the given plane will be what? Making angle कितना बना रहा है? 45 का. और आपसे value पूछा है बच्चा पार्टी. What should be the value ना? Idea please tell me. किसके बराबर होगा? Sigma 1 plus sigma 2 is equal to किसके बराबर हो जाएगा? Sigma x plus sigma y के. Correct ना? अरे बोलो भाई. Sigma 1 plus sigma 2 is equal to मतलब normal stresses. इज इक्वल टू किसके बराबर होगा? सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई के. तो सिग्मा एक्स ये हो गया, सिग्मा वाई ये हो गया, ये टाऊ एक्स वाई है, ये भी टाऊ एक्स वाई है. तो माय डियर इट शुड बी व्हाट, 110 प्लस 60 170 होगा आंसर. वेरी सिंपल फॉर्मूला. हरदीप जी बिल्कुल मैं आपको फॉरवर्ड कर देता हूँ. डेफिनेटली टेक्स्ट बुक इज ऑलवेज फॉर द स्टूडेंट्स माय डियर, डोंट वरी. हियर आई गो, दैट इज 170. In an experiment to determine dryness fraction of a stream of mass water separated was 1.2 kg. In 15 minutes and the mass of steam pass out the steam same time was 4.8 kg. आपसे पूछ रहा है dryness fraction. कुछ लोगों के तोते उड़ गए होंगे क्वेश्चन देख, बट बहुत सिंपल क्वेश्चन है. इट इज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. आई रिपीट, एमवी कितना है माय डियर? एमवी कितना है? मास ऑफ वेपर कितना पास किया? स्टीम 4.8 ले लिया, बस कितना आएगा आंसर? ये जो 15 मिनट ये सब दिया, वो सब फंसाने के लिए दिया है, उसको वो मत करना. फोर्थ 80% 80% विल बी द राइट ऑप्शन. वेरी गुड ऑल ऑफ यू. हियर वी गो फॉर नेक्स्ट वन. डिफरेंशियल मैनोमीटर एज शोन इन द फिगर बिलो इज यूज्ड टू मेजर द डिफरेंस इन प्रेशर एट पॉइंट्स ए एंड बी इन टर्म्स ऑफ द स्पेसिफिक वेट ऑफ द वॉटर डब्ल्यू. द स्पेसिफिक ग्रेविटीज ऑफ द लिक्विड एक्स वाई एंड जेड आर रिस्पेक्टिवली एस वन एस टू एंड एस थ्री. द करेक्ट डिफरेंस पी ए प्रेशर एट पॉइंट ए डिवाइड बाय दैट इज रूजी माइनस पीवी बाय रूजी इज गिवन बाय क्या होगा माय डियर? कैन यू टेल मी बच्चा पार्टी? डायरेक्ट डायरेक्ट बताओ, डायरेक्ट. माय डियर बताओ क्या होगा? पीए बाय रूजी, देखो क्या होगा, पी ए बाय रूजी दैट इज डब्ल्यू माइनस एच वन एस वन. यही होगा कि नहीं होगा? माइनस होगा कि प्लस? अरे भैया नीचे आ रहे हो, नीचे आ रहे हो तो प्लस होगा. एच वन एस वन ठीक है. अभी देखो यहां पे आ गए आप, ये इस लाइन पे आ गए, देखो यहां पे, यहां तक आ गए, यहां तक आ गए. अब ऊपर जा रहे हैं ना, एस टू के लिए जाएंगे, तो क्या जाएंगे माय डियर? माइनस एच टू एस टू. करेक्ट, यस और नो? एस टू और एस थ्री है, देखें जरा क्या लिखा है. एच टू एस थ्री, ओके एच टू एस थ्री ठीक है. एस टू एस थ्री माइनस, माय डियर एस थ्री एस टू
इज इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा माय डियर, ये पीवी बाय रूजी के। तो मेरे को ये बताओ हमें क्या निकालना है, पी ए बाय रूजी। ओके सो माय डियर ये क्या हो जाएगा, पी ए बाय रूजी मतलब माइनस पीवी बाय रूजी दैट इज इक्वल टू व्हाट माय डियर, ये क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा एस थ्री एस टू प्लस एस टू एस थ्री माइनस एच वन एस वन, यही होगा क्या, बोलो बच्चा पार्टी, एस थ्री एस टू माइनस एच वन एस वन प्लस एस टू एस थ्री, यस दैट इज ऑप्शन नंबर वन, यही है क्या, यस और नो, नंबर वन इज राइट। जंपिंग जैक मेथड सिंपल, वेरी सिंपल माय डियर, जंपिंग जैक मेथड लगाएंगे जब भी कभी ऐसा न्यूमेरिकल देखेंगे। इन अ प्रैक्टिस द प्रेशर राइज इन एसआई इंजन ड्यूरिंग कंबशन इज लोअर देन दैट इन अ स्टैंडर्ड ओटो साइकिल फॉर द सेम हीट इनपुट बिकॉज ऑफ व्हाट माय डियर, बिकॉज ऑफ व्हाट, रीजन क्या है इसका, हाँ वेरिएबल स्पेसिफिक हीट एंड डिसलोकेशंस, डिसोसिएशन माय डियर, डिसोसिएशन, ओके Dissociation, I hope you got it, my dear. ठीक है, I hope you got it. That is number one. Here we go. ABC inventory control of spare parts of the items ABC are respectively referred to. ABC किसके लिए refer है? Always better control. This is what, my dear. A होगा, that is what? High stock cost. B moderate. C lower. Number one. That you should know, my dear. Exam 15 June के बाद होगा क्या? पुरुषोत्तम जी, we can't say anything about it. We can't say anything. Prepare. बस तैयारी करते रहो. बाकी कुछ नहीं. 1800 kilojoule of heat is transferred from condensing steam at 600 Kelvin to vaporizing water at 450 Kelvin. The atmospheric temperature is 300 Kelvin. The net decrease of availability for overall process of heat transfer in kilojoule is what, my dear? Again, the question from thermodynamics. Very easy question. Bachcha party, please let me know what should be the answer for this one. Yes, my dear. Kya hoga answer? Bahut aasani se aa jayega answer. And that will be what, my dear? Yehi same question bachchon ne wo kiya tha shayad. I think, yes or no? Kya aayega answer, my dear? Please tell me. 1 upon 450. माइनस वन अपॉन 600 कितना आ रहा है बच्चा पार्टी, इसका आंसर, आंसर विल बी व्हाट माय डियर, डिक्रीज इन अवेलेबिलिटी विल बी व्हाट माय डियर, कैन यू टेल मी 300 और 900 अच्छा 300 आ रहा है, 300 आ रहा है ना, वेरी गुड, दैट इज 300 किलो जूल, ओके आई गॉट इट। टी नॉट इंटू डेल्टा एस का फॉर्मूला लगाया इसमें, बाकी कुछ नहीं किया है, ये 1800 क्यू बाय टी मतलब डेल्टा टू एस टू हो जाएगा, क्यू बाय टी वन दैट इज एस वन, सेम चीज अप्लाई की है, दैट इज टी नॉट इंटू डेल्टा एस दैट इज वॉट इरिवर्सिबिलिटी, दैट इज नथिंग बट डिक्रीज इन अवेलेबिलिटी। स्पेसिफिक वेट डब्ल्यू ऑफ ओशन वाटर चेंजेस अकॉर्डिंग टू द इक्वेशन डब्ल्यू इज इक्वल टू डब्ल्यू नॉट प्लस सी अंडर रूट ऑफ एच, डब्ल्यू नॉट इज वॉट स्पेसिफिक वेट ऑफ ओशन water at free surface and C is what, my dear, a constant. The pressure as a function of depth, H is given by. हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है कि प्रेशर बताओ, हमसे क्या पूछ रहा है बच्चा पार्टी, प्रेशर बताओ, ओके ओके माय डियर, सो इट शुड बी व्हाट, सो माय डियर जो स्पेसिफिक वेट है W, दैट इज व्हाट, dP by dH, करेक्ट ना, यस और नो माय डियर, यस और नो, वेरी गुड, सो इट इज व्हाट माय डियर, dP by dH is nothing but W naught plus C under root of H. Am I right? ये correct है. dP is equal to क्या हो जाएगा my dear? W naught plus C under root of H into dH. Correct? Yes or no my dear? तो P क्या आ जाएगा? P आ जाएगा what my dear? W naught into H plus what my dear? Twice C by 3 into H raised to power 3 by 2. क्योंकि H raised to power 1 by 2 होगा, definitely क्या करोगे उस पे आप प्लस करोगे तो 1 upon 3 by 2 होगा, reciprocal ऊपर में जाएगा तो 2 by 3 हो जाएगा, करेक्ट, सो my dear now which option is going to be correct one, so my dear देखो W not H 2 by 3 H raised to power 3 by 2 that is option number 3, करेक्ट है, here we go. Heat engine is supplied with 1200 kilowatt of heat at a constant temperature at 600 Kelvin and reject 700 kilowatt. Heat at 300 Kelvin. Which of the following is true for this heat engine?
इसमें से कौन सा चीज ट्रू है हीट इंजन के लिए? माय डियर, ये रिवर्सिबल है, इररिवर्सिबल है या क्या है, या इम्पॉसिबल है, दैट वी हैव टू चेक आउट, राइट? राइट ना बच्चा पार्टी सी? अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, पहले आप Q1 by T1 कर लो, कितना आ रहा है? Q1 by T1 करोगे कितना आएगा बच्चा पार्टी? कितना है माय डियर? इट इज 1200 by 600 2 किलो जूल पर केल्विन, ठीक है? यस सर नो आइडिया। दूसरी चीज देखो, Q2 by T2 करो कितना आएगा माय डियर? 700 by 300 ये कितना आएगा माय डियर? -2.33। सर माइनस कैसे ले लिया आपने? रिजेक्शन है माय डियर, रिजेक्शन है। रिजेक्शन को हमेशा किस में लेंगे माय डियर? माइनस में लेंगे। तो अगर आप साइक्लिक इंटीग्रेशन करोगे, साइक्लिक इंटीग्रेशन ऑफ डेल क्यू बाय टी करोगे माय डियर, तो क्या आएगा? 2 -2.33 जो कि आएगा -0.33, करेक्ट? यस सर नो? और ये -0.33 मतलब साइक्लिक इंटीग्रेशन डेल क्यू बाय टी इज इक्वल टू -0.33 जो कि किससे है? छोटा, जीरो से छोटा है। तो ये इंजिन कौन सा होगा बेटा? इररिवर्सिबल ना होगा। क्लॉसियस इनइक्वालिटी थ्योरम याद आ रहा हो तो, क्लॉसियस इनइक्वालिटी थ्योरम याद आ रहा हो तो वेरी गुड। हियर आई गो फॉर नेक्स्ट वन। A force F is acted at one end of composite bar jointed in series. Both bar has same length, same material, but dia of bar P is twice as the bar Q. What is the ratio of elongation of bar Q to P? Q से P का आपको क्या निकालना है my dear? Q से P का क्या निकालना है? Elongation, right? So my dear, आपको ये पता होना चाहिए कि आपका क्या होता है? Delta is equal to होता है PL by AE, correct? So delta is inversely proportional to A. राइट right? और ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके बच्चा? किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है? डाया के। डाया के प्रोपोर्शनल होगा डी स्क्वायर के, मतलब डेल ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा डी स्क्वायर के, राइट? सो डेल क्यू अपॉन डेल पी दैट इज व्हाट माय डियर, ये किसके बराबर हो जाएगा? ये बराबर किसके हो जाएगा बच्चा पार्ट? ये हो जाएगा डी पी अपॉन डी क्यू का स्क्वायर। सो माय डियर, ये आंसर आपको जो देगा दैट विल बी 4 क्योंकि डबल एड आया। आंसर क्या देगा बेटा? 4 दे देगा, राइट? 4 विल बी द राइट ऑप्शन। हियर देखो, ब्लॉक ए इज रिलीज फ्रॉम अ टॉप ऑफ स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन एंड स्लाइड डाउन इन द प्लेन, अनदर ब्लॉक बी इज ड्रॉप फ्रॉम द सेम पॉइंट एंड फॉल्स वर्टिकली डाउनवर्ड। एक इंक्लाइनली, एक इंक्लाइन रास्ते से नीचे आ रहा और एक वर्टिकली डाउनवर्ड आ रहा है। व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेट विल बी ट्रू इफ द फ्रिक्शन ऑफर्ड बाय द एयर इज नेग्लिजिबल? क्या बोला है कि जो एयर जो फ्रिक्शन देगी दैट विल बी लेस माय डियर, राइट? तो आपको यह बताना है कि दोनों कब पहुंचेंगे, दोनों कब पहुंचेंगे माय डियर, राइट? सो माय डियर ये बताओ, अगर आप स्पीड दोनों का सेम होगा, अगर स्पीड सेम हुआ तो डेफिनेटली, डेफिनेटली माय डियर क्या होगा? अगर स्पीड सेम है तो डेफिनेटली वो सेम टाइम पे पहुंचेंगे। और ऐसे क्वेश्चंस का आंसर मैंने आपको पहले बोला था कि जब भी कभी ऐसा आंसर आएगा, बिल्कुल सही, वेरी गुड। प्रूफ करना है इसको, इसको प्रूफ करना है क्या? कैन यू टेल मी, कैन आई प्रूव इट? हाँ जी बच्चा, कैन आई प्रूव इट? यस हिमांशु, जय प्रकाश, एवरीबॉडी प्लीज लेट मी नो। संजीव, इसको प्रूव करना है। फारूक, कैन आई प्रूव इट? बच्चा पार्टी प्लीज लेट, कुछ नहीं, सिंपल वेलोसिटी फॉर्मूला फाइंड आउट करेंगे एंड कुछ नहीं। देखो मेरी बात, देखो मेरी बात, प्रूव करें। ओके ठीक है, देखो जब इंक्लाइन प्लेन से आप नीचे आ रहे होगे, ठीक है मेरी बात समझो, अभी मैं इंक्लाइन प्लेन की बात कर रहा हूं, ठीक है? ये इंक्लाइन होगा तो डेफिनेटली अब इसका जो ग्रेविटी के कारण नीचे आएगा, अरे ग्रेविटी के कारण नीचे आएगा ना, तो इस पे जो फोर्स लग रहा होगा, एक लगा होगा जी साइन थीटा और एक जी कॉस थीटा के बराबर लग रहा होगा, लेकिन एक्सेलरेशन के बराबर, एक्सेलरेशन इस पे जो लग रहा होगा दैट इज व्हाट, ए इज इक्वल टू जी साइन थीटा के बराबर होगा कि नहीं होगा? अरे हाँ या ना? अरे बोलो रे बच्चा पार्टी। अब कुछ लोग बोलेंगे सर ये कैसे? अरे भाई ये होगा एम जी साइन थीटा, ये होगा ए, ए मतलब एम ए के बराबर होगा, तो एम ए इज इक्वल टू एम जी साइन थीटा, तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? जी साइन थीटा। ये बात समझ आई कि नहीं? ये इंक्लाइन प्लेन की बात कर रहा हूं, ए इज इक्वल टू जी साइन थीटा हो गया माय डियर। मेरे पास जो इक्वेशन लगेगा दैट विल बी व्हाट माय डियर, वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इज इक्वल टू ट्वाइस ए एस। तो मेरा जो यू है, यू इज व्हाट माय डियर, जीरो, तो मेरा ट्वाइस ए एस, और वी क्या हो जाएगा माय डियर, ये एस की जगह पे क्या आएगा? एल आएगा, एल लेंथ के ऊपर चल रहा होगा ना, ट्वाइस ए एल, राइट ना? वो लेंथ, राइट माय डियर? यस और नो? यस और नो माय डियर? अब मैं ए की वैल्यू पुट कर दूंगा यहाँ पे। इंटरप्ट यू अगेन फॉर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग क्लासेस, व्हाट यू, हरदीप सिंह जी मैंने बोला है कि चालू हो जाएगी, डोंट वरी।
ये v क्या हो जाएगा माय डियर ट्वाइस, ये a क्या हो जाएगा a दैट यू हैव ऑलरेडी फाइंड आउट साइन थीटा l हो जाएगा करेक्ट। ये v हो गया आपका, ये v हो गया किसके लिए जो इंक्लाइन प्लेन से आ रहा है माय डियर राइट ना राइट। आई होप यू गॉट इट बच्चा पार्टी, यस और नो माय डियर राइट, यस और नो। लेकिन लेकिन एक बात समझो मेरी बात, मेरी बात समझ लो, मेरी बात समझ लो बेटा एक, नाउ लिसन टू मी वेरी केयरफुली, नाउ लिसन टू मी वेरी केयरफुली माय डियर, देखो ध्यान से। ट्राइंगल जो बना होगा ऐसा बना होगा राइट, ये थीटा था, यहाँ पे वो प्लेन था, ये हाइट हो गई आपकी राइट। साइन थीटा क्या होगा माय डियर, यस हाइपोटेनस, यस नो, ये होगा ना लेंथ, लेंथ ये होगा। तो ये बताओ साइन थीटा इंटू एल, साइन थीटा इंटू एल इज नथिंग बट वॉट, साइन थीटा इंटू एल क्या हो जाएगा एच, तो माय डियर वेलोसिटी क्या हो जाएगी ट्वाइस जी एच, वेलोसिटी क्या होगी ट्वाइस जी एच ही होगी। अरे होगी कि नहीं होगी भाई साहब, आ रहा है समझ में? और जो वर्टिकली डाउनवर्ड आया है, वर्टिकली डाउनवर्ड आया है तो काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी होगा उसमें, उसमें ये फॉर्मूला लगाओगे तो हाफ ऑफ एम वी स्क्वायर इज इक्वल टू क्या लगेगा एम जी एच, एम एम गुजर जाएगा, वी क्या मिल जाएगा आपको बेटा, वी मिलता है आपको क्या अंडर रूट ट्वाइस जी एच, अंडर रूट ट्वाइस जी एच। वेलोसिटी दोनों का सेम है तो टाइम क्या लगेगा, सेम ही तो लगेगा सेम डिस्टेंस ट्रेवल करने में, बोलो हाँ या ना, अरे बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, यस फारूक समझ आ गई सबको, कुछ नहीं करा, अरे जो प्लेन आएगा बस उसमें कुछ नहीं, ए इज इक्वल टू प्रूफ करना था, आंसर आ जाएगा ठीक है। हरीश यू गॉट इट, वेरी गुड, चलो आगे, हियर वी गो, व्हाट विल बी द स्पेसिफिक एंथैल्पी ऑफ स्टीम, क्योंकि हाइट से गिरेगा तो कुछ लोगों को यह होगा, कुछ लोगों को डाउट होगा कि सर ये के इज इक्वल टू पी कैसे दिखा दिया, अरे भाई लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, जितना काइनेटिक एनर्जी होगा वो काइनेटिक एनर्जी वो नीचे आएगा तो उसमें बदल जाएगा, सॉरी पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। What will the specific enthalpy of steam at a pressure of 2 MPa and Dryness fraction of 0.9? And they have already given the property as well. My dear, property दी है, put the value, get the answer. ये pure substance पे base topic है. Pure substance पे base है, my dear. H is equal to क्या हो जाएगा, my dear? H is equal to HF. HF कितना है? Liquid. Liquid मतलब 900. Plus Dryness fraction 0.9. HFG. HG कितना दिया है, बेटा? Paper का 2800 minus what? HF 900. बस answer आ गया. That's very simple. That is 2610. आया कि नहीं आया बेटा? Very simple. Shall I go ahead? Satvik Banerjee will took your queries. Don't worry. In the slider crank chain. In slider crank chain. अरे यार यहाँ पे मैंने शायद ये एल यहाँ पे नहीं, यहाँ पे ट्रैवल है, यहाँ पे ले लो भाई, यहाँ पे ट्रैवल कर रहा है ना ब्लॉक, ब्लॉक यहाँ पे ट्रैवल कर रहा है, हो गया वहां पे लिख दिया था सॉरी बाय मिस्टेक, यहाँ पे ले लो सात्विक, नाउ इट्स क्लियर टू यू, सात्विक क्लियर है। स्लाइडर क्रैंक चेन, बिकॉज जहां पे वो मूव करेगा उसी लेंथ को लेना पड़ेगा। द स्लाइडर क्रैंक चेन द फॉर्मेशन ऑफ विटवर्थ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म टेक्स प्लेस व्हेन, टेक्स प्लेस क्विक कब बनता है विटवर्थ क्विक रिटर्न मैकेनिज्म बच्चा पार्टी, जब स्मॉलेस्ट लिंक को क्या करते हो फिक्स करते हो, क्या करते हो बेटा स्मॉलेस्ट लिंक जब फिक्स हो जाता है मेरा राइट, यस रिवर्सिबल हीट इंजन इज ऑपरेट बिटवीन दिस एंड टी टू, ओके अनदर इज देयर दैट इज टी टू एंड ओके, इफ बोथ इंजन्स हैव द सेम थर्मल एफिशिएंसी, अगर सेम थर्मल एफिशिएंसी रहा सो माय डियर टी टू इज इक्वल टू क्या होता है, टी टू इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, टी टू इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ व्हाट माय डियर टी वन टी थ्री, सो माय डियर इट इज व्हाट 1600 इंटू व्हाट 400 ना 400, my dear it is what 40 बाहर आएंगे 200 ये हो जाएगा 64 मतलब 800 आ जाएगा आंसर करेक्ट बच्चा पार्टी, यस नो, वेरी गुड वेरी गुड। ज्योमेट्रिक मीन ऑफ टेम्परेचर यू आर राइट, रिलेशन बिटवीन द कंप्रेशन रेशियो कट ऑफ रेशियो एंड एक्सपेंशन रेशियो ऑफ अ डीजल साइकिल, my dear रेशियो के बारे में जो वो है क्या है रिलेशन, यस कैन यू टेल मी, जी बच्चा देखो R स्टैंड फॉर कंप्रेशन रेशो, तो कंप्रेशन रेशो इज व्हाट माय डियर दैट इज कट ऑफ रेशो RC मल्टीप्लाइड बाय एक्सपेंशन रेशो, यही तो था ऑप्शन नंबर 3, वेरी गुड वेरी गुड। टेलीग्राम पे मिलता है कहां है सर, भारतीय एजुकेशन अवेलेबल है, PDF इज अवेलेबल बट स्टिल अगेन आई विल फॉरवर्ड डोंट वरी,
for given material, assume Young modulus E is equal to this and modulus of rigidity G is equal to this. Bulk modulus पूछा आपसे, bulk modulus पूछा है, कैसे निकालेंगे बच्चा, कैसे निकालेंगे? Yes, my dear, how you can find out? Yes, can how you can find out? You have to use two equations. पहले E is equal to twice G one plus mu. Find out mu from this and then my dear you can use this equation that is thrice K one minus twice mu. Apply. पहले देखो, पहले इस इक्वेशन से यू कैन फाइंड आउट म्यू. इस म्यू को यहां पुट करोगे, यू विल गेट व्हाट माय डियर, क्या पूछा है, के, यू विल गेट के वैल्यू, राइट? सो माय डियर, म्यू का वैल्यू आएगा कितना, जीरो. म्यू का वैल्यू कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है क्या? म्यू का वैल्यू जीरो आता है बेटा. म्यू आ जाएगा आपका जीरो, तो के कितना आ रहा है, फिर के आ जाएगा आपका 100 गीगा न्यूटन. ओके, कर लोगे ना? आई होप यू गॉट इट. 9 kg upon thrice k plus g. द प्रेशर इनसाइड अ सोप बबल ऑफ 10 mm डाया अबव द एटमॉस्फेयर इज दिस वन. सोप बबल में माय डियर, सोप बबल हाउ यू कैन फाइंड आउट सोप बबल के लिए बच्चा पार्टी, यस इट शुड बी व्हाट, 4 sigma by r. हाँ जी बच्चा, प्लीज टेल मी, फोर सोप बबल इट शुड बी 4 sigma by r. So my dear, it should be what? 4 into sigma is what? 0.04. R is what, my dear? R कितना दिया है हमें? 10 mm दिया, मतलब 5 mm हो जाएगा, मतलब 0.005. आंसर कितना बच्चा पार्टी? Your answer will be what, my dear? 32. Okay, here we go for next one. Dog of mass 5 kg slides down from the rest along the frictionless inclined plane that makes an angle 30 degree with the horizontal. What will be the speed of the block after it covers a distance of 3.6 meter along the plane? My dear, speed पूछा है. अभी ये same उससे मिलता जुलता है numerically, right? क्या equation लगा देंगे बेटा? क्या लगा दोगे equation? Can you tell me what should be the equation over here? बच्चा पार्टी, what should be the equation over here? Can you tell me बच्चा पार्टी? अभी जो करा था, अभी जो आपने करा था, देखो मैं बना देता हूं, बनाऊंगा इसको, सॉल्व करता हूं. तो ये ब्लॉक रहेगा, ये ब्लॉक रहेगा, ऐसा कुछ स्लाइड होगा. कितने पे है ये? 30 पे, राइट? अब क्या हो जाएगा, एक ये जो होगा ये mg sin थीटा होगा, इधर क्या होगा, ma होगा, करेक्ट? माय डियर, फोर्स लग रही होगी ना, अरे फ्रिक्शनल फोर्स भी लग रही होगी भाई साहब इधर, राइट? तो क्या हो जाएगा माय डियर, एम जी साइन थीटा इज इक्वल टू एम ए, तो ए इज इक्वल टू जी साइन थीटा हो जाएगा, राइट? अरे बोलो बच्चा पार्टी, यस और नो? ए इज इक्वल टू जी साइन थीटा, तो माय डियर ये कितना आ जाएगा, 5 meter per second. ये 10 हो जाएगा, हाफ आएगा, तो माय डियर ये हो जाएगा 5. मेरा ए कितना आ गया, 5 आ गया. अरे बोलो बच्चा पार्टी, ए इज इक्वल टू 5 आएगा. वंस यू गेट ए, माय डियर बी इज इक्वल टू क्या लगा दोगे? सेम फॉर्मूला जो अभी यूज किया था हमने, उसमें u square plus twice as, यहाँ पे आपको s दिया हुआ है, इस बार v is equal to 0 है, so my dear v is equal to under root u is equal to 0 है, 2, a is what 5, s is what my dear 36, पता है आंसर कितना है, v is equal to, very simple, 6, कितना है बेटा, 6 आ रहा है ना आंसर, 60 आएगा, 2 पंचे 10, 360, so v is equal to कितना आएगा my dear, कितना आ रहा है, 6 आ रहा है कि क्या आ रहा है? बच्चा पार्टी, व्हाट इज आंसर? 3.6 है ना यार, ये 3.6 है, 36 मतलब 6 आएगा आंसर. वेरी गुड, इंक्लाइन प्लेन इज फ्रिक्शनलेस, वेरी गुड. हियर वी गो, कंसीडर 3 केसेस ऑफ 1D हीट कंडक्शन विद सेम हीट ट्रांसफर क्यू एज शोन इन द फिगर. दीज 3 केसेस आर 3 वॉल्स विद द वैल्यूज ऑफ टेम्परेचर ऑन बोथ साइड्स ऑफ इट. फाइंड द करेक्ट रिलेशन ऑफ थर्मल कंडक्टिविटीज. आप देख पा रहे हो डायग्राम, मेरे को बताओ थर्मल कंडक्टिविटीज में क्या होगा? अच्छा पार्टी, प्लीज बी फास्ट. K1, K2, K3 क्या होगा ऑप्शन? बच्चा पार्टी, प्लीज टेल मी. यस, इट शुड बी व्हाट? बच्चा पार्टी, विच वन इज गोइंग टू बी करेक्ट? कौन सा करेक्ट होगा, कैसे निकालोगे? अरे भाई कैसे निकालोगे बोलो भाई, dt by dx पहले का निकाल लो, 35 से 30 हुआ है,
डी टी बाई डी एक्स 35 से क्या हुआ है 30, एक्स कितना है बेटा 0.5, कितना आ जाएगा ये कितना आ जाएगा 10, अरे 10 आ जाएगा ये। वैसे डी टी बाई डी एक्स दूसरे वाले का कितना आएगा 32 से 35 हुआ है राइट, 3 आएगा 3/0.4 माय डियर, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 7.5। डी टी डीवाई डी एक्स तीसरे वाले का निकालो, 35 से 28 हुआ है मतलब कितना 28 2 30 मतलब 37, 7/0.7 ये कितना आ जाएगा 10। ठीक है तो अब मेरी बात देखो क्या होता है के इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डी टी बाई डी एक्स, यस और नो माय डियर करेक्ट। तो देखो ये दोनों इक्वल हैं तो कहने का मतलब के वन इज इक्वल टू के थ्री है कि नहीं है, एंड के टू क्या हो जाएगा लेस, अरे बोलो बच्चा पार्टी यस और नो, नंबर वन इज राइट ओके। सो बच्चा पार्टी आई होप यू गॉट इट एवरीबॉडी, सो बच्चा पार्टी हियर दैट आई वांट टू टेल यू दैट वी हैव फिनिश्ड 85 क्वेश्चंस टुडे, और एक क्वेश्चन इसमें रिपीटेड था जो कि मैंने नहीं लिया, स्किप किया है उस क्वेश्चन को, वो आपको पीडीएफ फाइल में मिलेगा, वो टॉर्क वाला नहीं लिया था हमने आर यू बीम वाला, वो क्वेश्चन फिर से रिपीट था इसमें, वो दो हमने दो टॉर्क लगाए थे देखा था आपने ए और बी, फिर हमने फाइंड आउट करा था टॉर्क ए एंड डी का, वो क्वेश्चन मैंने स्किप किया, पीडीएफ फाइल में है, अगर आपको सॉल्व करना हो कर लीजिएगा क्योंकि उसका सॉल्यूशन मैं कई बार बता चुका हूं, इसलिए उस क्वेश्चन को मैंने लिया नहीं ओके। वेरी गुड माय डियर कल्पेश यस, तो बच्चा पार्टी दोस्त हुआ आई वांट टू टेल यू दैट बच्चा पार्टी वी हैव अ डेली क्लास एट 3 PM फॉर एचपीसीएल एंड हेल ओके, एंड वेरी सून डेफिनेटली विल कम विद दिस वन एंड दिस वन एंड दिस वन एंड दिस वन, इस चारों पे करूंगा अभी कुछ ना कुछ, और आईईएस का भी प्लान करते हैं डेफिनेटली, देखेंगे क्या होता है उस पर क्या कर सकते हैं ठीक है। पीडीएफ विल बी प्रोवाइडेड इन द टेलीग्राम ग्रुप माय डियर, हाँ सात्विक यू कैन गेट इट माय डियर, टेलीग्राम चैनल लिंक हैज बीन प्रोवाइडेड इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो माय डियर, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा चैनल का यस माय डियर, एंड अगर नहीं मिल रहा है तो आप सर्च मारिए टेक्स्ट बुक इंजीनियरिंग, व्हाट माय डियर मैं स्पेलिंग लिख देता हूं यहां पे दैट यू कैन सर्च, मैं ग्रुप का लिंक ही शेयर कर देता हूं आपसे, दो मिनट ये हियर आई हैव शेयर द लिंक एज वेल माय डियर ओके। सर पीडीएफ का इशू प्लीज फॉरवर्ड कीजिए, प्रेम जी आपको ये देखिए टेलीग्राम ग्रुप चैनल की मैंने वो की है ठीक है, आई होप यू गॉट इट। सो बच्चा पार्टी आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे फिर ठीक है, विल सी इन द नेक्स्ट क्लास, एंड बच्चा पार्टी वन मोर थिंग दैट आई वांट टू लेट यू नो सर यूपीआरएल की क्लास कब से स्टार्ट हो रही है, यूपीआरएल डेफिनेटली विपिन जी कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी शुरू करने का, बिकॉज रिसर्च लगती है एक टाइम लगता है ठीक है। सो बच्चा पार्टी विल सी इन द नेक्स्ट क्लास ओके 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 डेफिनेटली अभी जी डेफिनेटली मैं कोशिश करता हूँ, क्रिएटेड है ऑलरेडी टेलीग्राम ग्रुप ओके। सो बच्चा पार्टी विल सी इन द नेक्स्ट क्लास, टेक केयर बाय बाय, शब्बा खैर, वन मोर थिंग दैट आई वांट टू ऐड प्लीज स्टे एट होम स्टे सेफ स्टे ऑनलाइन www.facebook.com, जय हिंद जय मां भारती वंदे मातरम, एंड माय डियर वन मोर थिंग दैट आई वांट टू लेट यू नो, अगर कोई क्वेरीज है तो डेफिनेटली आप अपनी क्वेरीज फॉरवर्ड कीजिएगा, एंड जाने से पहले प्रेस द बेल आइकॉन सो दैट यू कैन गेट नोटिफिकेशंस फॉर एनी न्यू वीडियो और एनी न्यू क्लास ओके। बच्चा पार्टी सो थैंक यू सो मच वंस अगेन, स्टे हैप्पी एंड स्टे होम एंड स्टे सेफ, एंड माय डियर हैव अ हैप्पी लर्निंग विद facebook.com।